So, Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to the first session of Flutter course offered by Antonex. Thank you so much for joining us. First of all, starting with my introduction, I'm Haroon Khan. I'm a computer system engineer from UBT Peshawar, and now working as a Flutter engineer from last 2 years. I'll be mostly instructing this course from start to end. So, welcome on board. So for the first week, our agenda is, our main goal is to understand the basic project structure of Flutter, and then get used to with Flutter basic features like how to create a basic widgets, and then we'll start understanding the basic UI layouts, and then we'll be designing some medium level apps as well. Right now in this session, that's part of our agenda for today. Here are our main points which we'll be discussing in this session. Directory structure, flutter.basics, and then basic UI, widget lifecycle, and then some basic most frequently used widgets. And then we are going to design these three apps in this week, not in this single session. Like every week we are going to have two sessions. So in today's session, we are going to design this application from scratch again, and along with it, we'll be designing this second application as well. Let it load. This is a simple quiz application, like which has only two options, true and false. So this is the basic UI we'll be building today. And our main purpose from this UI, our main goal from this UI is to have some basic understanding with Flutter widgets. So, and then we are gonna design this project as well. Yes. So this is the basic UI we'll be designing as well. So this is part of our. I'm hopeful we'll be able to do it. Like two of these three projects. So I need your support as well over here. So starting with the first topic. So mostly we will be doing this session in Urdu. So like shifting back to the Urdu. So first of all, how can we create a Flutter project? तो यहाँ पर आपके पास जो है ना फ्लटर प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए मल्टीपल ऑप्शंस हैं. अगर आप वीएस कोड से एक प्रोजेक्ट क्रिएट करना चाहें तो डायरेक्टली कर सकते हैं. दूसरा ऑप्शन हमारे पास जो है ना कमांड लाइन से भी कर सकते हैं. वो आपका जो है ना विंडो का टर्मिनल हो सकता है, कमांड लाइन सॉरी विंडो का सीएमडी हो सकता है, या और जो कमांड लाइन टूल विंडो में अवेलेबल है आप वहां से भी फ्लटर का एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं. आई होप सो कि एवरीवन हैज सेट अप देयर एनवायरनमेंट फॉर वर्किंग विद फ्लटर. So if anyone having issue with that, so we already have a Slack channel for that. So like you can just share your issues over there. I hope so. Yeah, everyone is done with that step. So your first option हमारे पास है वो है command line के through हम अपना एक project create कर सकते हैं. Simple is that Flutter create and then you can just write name of your application like. The first application which we'll be building is the name is basic counter. Okay, so the project name should have only underscore. If you enter any other character like space or dash, so that won't be accepted over here. So the Flutter project name should have only underscore. And other than that, you can have alphanumeric keys over here as well. So basic counter. So this is one way you can create a Flutter project. But the other one is let's go to the Android Studio option as well. So अगर आपने Android Studio से अपना project create करना है तो उसका भी हमारे पास option है. First of all. Over here, Flutter application. So just click this one, and then यहाँ पर आप Flutter का application का नाम लिख सकते हैं. Okay, so that is basic counter. देखें अगर मैं यहाँ पे कोई और keyword दूँगा तो मुझे यहाँ पे नीचे ये देखें कि यार invalid project name dash
आप प्रोजेक्ट नेम में नहीं दे सकते, ये देखिए लोअर केस विद अंडरस्कोर, आप प्रोजेक्ट नेम आपका सिर्फ इस टाइप का हो सकता है। सो बेसिक काउंटर एंड देन अच्छा आप जब फर्स्ट टाइम अपना फ्लटर का एप्लीकेशन ये फ्लटर सॉरी एंड्रॉइड स्टूडियो ओपन करेंगे, अपना फर्स्ट फ्लटर प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, तो इसमें ये फ्लटर एसडीके का पाथ आपके पास नहीं होता। तो आपने जस्ट यहाँ से ये एसडीके का पाथ आप दोबारा यहाँ पर दे सकते हैं, आपने अपना फ्लटर एसडीके जहां पर रखा हुआ है उसका पाथ आप यहाँ पे डाल दें। तो आपने बिन तक नहीं जाना, जस्ट फ्लटर तक का जो जो पाथ है आप इसमें इंटर कर दें, तो आपका ये इशू रिजॉल्व हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने अपना प्रोजेक्ट रखा था आई थिंक दैट्स इन डॉक्यूमेंट्स एंड देन यहाँ पर देखें फ्लटर, सो आपने जस्ट ये वाला पाथ देना है यहाँ पर, सही है, यहाँ तक जो पाथ बनता है तो आपने ये इंटर करना है उसमें, यहाँ पर आप इसको जस्ट इंटर कर दें। एंड अदर देन दैट ये आपका प्रोजेक्ट लोकेशन है, सही है, आप अपना प्रोजेक्ट लोकेशन चेंज कर सकते हैं। सो दिस इज माई डायरेक्टरी ई एप्पल के नाम से एंड देन दिस इज द फोल्डर विद द नेम गिट, एंड यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एक और डायरेक्टरी क्रिएट कर दूंगा फ्लटर बैच, एंड यहाँ पर आप प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, सही है। सो ये इस स्टेप के बाद इसकी इसकी इतनी ज्यादा जरूरत भी नहीं है, बट ये स्टेप्स इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझ लें। एंड देन उसके बाद आपका आता है पैकेज नेम, जिस तरह हमारे पास वेबसाइट्स के लिए डोमेन नेम होता है, इसी तरह हमारे पास मोबाइल एप्लीकेशंस के सॉरी हाँ जिस तरह वेबसाइट्स के लिए डोमेन नेम होता है जो कि यूनिक होता है, इस तरह हमारे पास एप्लीकेशंस के लिए उसका पैकेज नेम होता है। सो पैकेज नेम हमारे पास रिवर्स डायरेक्शन में होता है, जिस तरह हमारे पास लेट्स सपोज एक है www.google.com, सो डोमेन नेम एंड्स विद कॉम बट पैकेज नेम स्टार्ट विद अ कॉम, तो मोस्टली जो हम करते हैं वो हमारा जो पैकेज नेम होता है जो हम रखते हैं स्टार्ट में हम कॉम डॉट कंपनी का नाम डालते हैं एंड देन हम ऐप का नाम डाल देते हैं। सो दिस इज द बेसिक ट्रेंड जो कि आजकल मतलब मोस्टली हम यूज करते हैं। अदर देन दैट इस पैकेज नेम का ASO में जो एस स्टोर ऑप्टिमाइजेशन है उसमें बहुत बड़ा रोल होता है, तो पैकेज नेम आपने सोच समझ कर इसमें डालना होगा। बाकी ये अगर राइट ना हो, अगर आप कोई भी डोमेन नेम इसमें सॉरी कोई भी पैकेज नेम यहाँ पर डाल दें, इसको आप बाद में चेंज कर सकते हैं, सो इसको चेंज करना पॉसिबल है। सो लेट्स सपोज लेट्स मेक इट एंटोनिक्स डॉट काउंटर ऐप। अच्छा यहाँ पर आपके पास है एंड्रॉइड एक्स, सो आपने जस्ट राइट नाउ जितने भी आप प्रोजेक्ट क्रिएट करें आपने इसको चेक रखना है, आप इसको अनचेक ना करना, सही है, अगर आप इसको अनचेक करेंगे आपको बहुत सारे इश्यूज आएंगे। राइट नाउ आपको मोस्टली पता नहीं कि एंड्रॉइड एक्स क्या है, एंड्रॉइड एक्स असल में हमारे पास जो बैकवर्ड डिपेंडेंसीज हैं उसके लिए है, अगर किसी ने एंड्रॉइड में बेसिक एंड्रॉइड नेटिव में काम किया है तो उसको बैकवर्ड डिपेंडेंसीज का पता होगा, अदरवाइज अगर आपको नहीं पता आपने जस्ट इसको चेक रखना है। अदर देन दैट इंक्लूड कोटलिन सपोर्ट फॉर एंड्रॉइड, इसको भी आप चेक रखें एंड स्विफ्ट को भी आप चेक रखें, क्योंकि आजकल जितने भी मोस्टली प्लगइन्स बनते हैं उनमें स्विफ्ट स्विफ्ट सपोर्ट होता है, तो जब आपके पास यहाँ पर स्विफ्ट सपोर्ट ना हो तो आपको बहुत सारे इश्यूज आते हैं। एंड नाउ देन आप जब फिनिश करेंगे तो आपका ये प्रोजेक्ट कम्प्लीटली क्रिएट हो जाएगा, सही है। अब हमने यहाँ पर बहुत सारे स्टेप्स देख लिए हैं, जबकि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हमारे पास ये स्टेप्स सामने नहीं आ रहे जब हम कमांड लाइन के थ्रू अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, बट एनी हाउ दोज टिप्स आर अवेलेबल ओवर हियर एज वेल। यहाँ पर आपको मैं जस्ट एक ओवर व्यू दे दूँ, आप ये बहुत सारे जो है ना ये फ्लैग्स लगा सकते हैं इसके साथ जो कमांड लाइन में फ्लटर क्रिएट, अगर आपने एंड्रॉयड एक्स सपोर्ट डालना है तो डैश डैश एंड्रॉयड एक्स, तो ये बाई डिफॉल्ट ऑलरेडी इसमें होता है, सही है, बाई डिफॉल्ट जब आप यहाँ से कमांड लाइन से प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं ना तो उसमें एंड्रॉयड एक्स का सपोर्ट भी होता है, उसमें आपका जो टाइप है टाइप हमने यहाँ पर स्टार्ट में अगर आपको याद हो मैं वापस प्रीवियस बैक पर चला जाऊँ, ये टाइप है हमारे पास, ये एप्लीकेशन है, ये फ्लटर प्लगइन है, ये हमारे पास फ्लटर पैकेज है, दिस इज फ्लटर मॉड्यूल। सो फॉर दिस थिंग आप मतलब डिफरेंट टाइप्स यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सो बाय डिफॉल्ट आपके पास जो कमांड लाइन से आप प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो उसमें टाइप उसका ऑलरेडी ऐप होता है, उसका जो पैकेज नेम होता है वो कोई भी आपका जो बाय डिफॉल्ट पैकेज नेम उसमें कोई भी डाल देता है। तो अगर आपने लेट सपोज पैकेज नेम कमांड लाइन के थ्रू करना है तो आप जस्ट फ्लटर क्रिएट आप इस तरह कर सकते हैं उसको, फिर फ्लटर क्रिएट डैश डैश
org एंड यहाँ पे आप जो है ना अपना जो पैकेज नेम है वो यहाँ पर डाल दें। मैं इसमें रखता हूँ Antonex एंड देन काउंटर ऐप। सो दिस इज, और आप यहाँ पे एड बाय डैश ए मींस के एंड्रॉइड में आपने कौन सा लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कॉटलैंड सेलेक्टेड होता है। अगर आपने जावा करना है तो आप जस्ट इसको जावा भी कर सकते हैं, डैश ए जावा करते हैं उसको, सही है। अगर आप यहाँ पे फिर आई का मतलब है iOS, तो iOS में आपने कौन सा लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, सो आई मीन एंड देन यहाँ पे ऑलरेडी स्विफ्ट है। अगर आपने ऑब्जेक्टिव सी सेलेक्ट करना है तो ऑब्जेक्टिव सी आप इस तरह यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, बट बाय डिफॉल्ट आप कोशिश करें कि आप जो एंड्रॉइड का लैंग्वेज है वो स्विफ्ट रखें एंड iOS का लैंग्वेज सॉरी एंड्रॉइड का कॉटलैन रखें एंड iOS का आप स्विफ्ट रख दें, क्योंकि मोस्टली जो नए प्लगइन्स बन रहे हैं वो मोस्टली कॉटलैन एंड स्विफ्ट में बन रहे हैं। अगर आपके पास सपोर्ट नहीं है उसका तो फिर इशूज आता है एंड एंड में आपका प्रोजेक्ट नेम आएगा, सही। तो ये दोनों मैं हटा देता हूँ, ऑर्गेनाइजेशन हम छोड़ देते हैं यहाँ पर। अच्छा, ये प्रोजेक्ट अब क्रिएट कहाँ पर होगा, जो हमारी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी है ना वहीं पर हमारे पास ये प्रोजेक्ट क्रिएट होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी चेंज माय प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी, cdgitls। हमारे पास हमने यहाँ पर प्रोजेक्ट एक डायरेक्टरी क्रिएट करते हैं flutter_batch2, mkdir मैक डायरेक्टरी। तो यहां पर हमने एक डायरेक्टरी क्रिएट कर दी एंड cd flutter_batch2। सो राइट नाउ मैं अभी किस डायरेक्टरी में हूं, मेरी जो प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी है ना वो /eapple/git/flutter/batch2। सो ये डायरेक्टरी मेरे पास यहां पर भी मौजूद है, तो ये डायरेक्टरी अभी हमारे पास है। सो दिस इज गिट एंड फ्लटर बैच टू। सो यहां पर मैं अभी वो अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर दूंगा। सो फ्लटर क्रिएट, यहाँ पर हम और ऑर्गेनाइजेशन डाल देते हैं org.com. तो ये मेरा पैकेज नेम हो जाएगा antonex.com.antonex.counter_app एंड देन आगे आप फ्लटर का नाम सॉरी ये काउंटर ऐप हो गया एंड आगे आप एप्लीकेशन का नाम डाल दें फिर, सो counter_app। सो यहां से हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। क्रिएटिंग प्रोजेक्ट फ्रॉम कमांड लाइन इज अ बिट क्विकर देन अगर आप यहां से एंड्रॉइड स्टूडियो से क्रिएट करते हैं, सो दैट्स व्हाई आई प्रेफर टू क्रिएट अ प्रोजेक्ट फ्रॉम हियर। बाकी जितने फंक्शनलिटीज आपके पास एंड्रॉइड स्टूडियो में अवेलेबल हैं, जितने ऑप्शंस आपके पास हैं वहां पर, वो सारे ऑप्शंस आपके पास कमांड लाइन में भी अवेलेबल हैं। आप जस्ट ये लिंक है ये आप सबसे मैं शेयर कर दूंगा एंड देन यू कैन हैव अ लुक ओवर हियर। So let me write these things over here with me. Resources, आज के session के जो resources होंगे वो मैं end में फिर share कर दूंगा। And the first one is this one. Okay. So ये हमारा first initial step था project create करने का, कि हम Flutter का project कैसे create कर सकते हैं। Now हमारा एप्लीकेशन जो your application is in this हमारे पास project ready है, उसको आप directly यहाँ से run भी कर सकते हैं, but we are not gonna run it directly from here. हम first of all उसको अपने Android Studio में open करते हैं। अगर आपके पास VS Code है तो आप VS Code भी use कर सकते हैं, दोनों का जो है ना तकरीबन सेम है प्रोसेस, बट वी एस कोड थोड़ा सा लाइट है तो बाद लोग प्रेफर करते हैं VS Code, बट पर्सनली मैं स्टार्ट से ही एंड्रॉइड स्टूडियो में काम कर रहा हूँ एंड्रॉइड नेटिव में, तो आई एम मोस्ट कंफर्टेबल विद एंड्रॉइड स्टूडियो, सो दैट्स व्हाई आई एम गोइंग विद एंड्रॉइड स्टूडियो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा प्रोजेक्ट ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है, तो हम क्या करते हैं यहाँ से ओपन एन एग्जिस्टिंग एंड्रॉइड स्टूडियो प्रोजेक्ट। तो the project was in git and then it was in flutter batch 2 and here is my application, so इसको ओपन कर देते हैं। So this is our first initial project. Okay, I tried to connect my device over here, but जो केबल मैं यूज कर रहा हूँ उसमें थोड़ा सा मसला है, so that's why मेरा उसमें दोबारा भी इसको ट्राई कर देते हैं। अगर डिवाइस कनेक्ट हो जाए तो डिवाइस से काम चला देंगे, अदरवाइज फिर हम यहाँ पर कोई और ऑप्शन निकालते हैं इसका। ओके, सो मेरा जो केबल है राइट नाउ मैं जो यूज कर रहा हूँ उसमें कोई थोड़ा सा इशू है,
उसकी वजह से डिवाइस कनेक्ट नहीं हो रहा। तो चले अगर डिवाइस मेरा कनेक्ट नहीं हो रहा तो हमारे पास यहाँ पर वर्चुअल डिवाइस का ऑप्शन भी है। यहाँ से मैं एक वर्चुअल डिवाइस ओपन कर देता हूँ। बट प्रेफरेबल ये है कि आप एक फिजिकल डिवाइस यूज करें। फिजिकल डिवाइस से ये होता है कि आप जो वर्चुअल डिवाइस होगा, जो मेमोरी आपसे लेगा, ये इतना साइज ले रहा है, मेरा खाम खास सीपीयू के रिसोर्सेज भी लेगा बहुत सारी, तो ये आपका सिस्टम थोड़ा सा स्लो डाउन कर सकता है। सो दैट्स व्हाई प्रेफरेबल इज कि अगर आप जो है ना एंड्रॉइड सॉरी फिजिकल डिवाइस यूज करें, सही है। अगर आप मैक यूज कर रहे हैं और आप खाम खा जो है ना वो एक वर्चुअल डिवाइस साथ में यूज करना चाहते हैं, सो देन इन दैट केस बेटर ऑप्शन इज कि आप कि यहाँ से आप iOS का सिमुलेटर है ना वो यूज करें, क्योंकि वो iOS का जो सिमुलेटर है वो काफी लाइट होता है। सो दैट्स बेटर कि आप iOS का सिमुलेटर भी यूज करें यहाँ से, सही है। तो हम क्या करते हैं, हम भी iOS का सिमुलेटर ओपन कर देते हैं और iOS का सिमुलेटर ही राइट नाउ यूज कर लेंगे, क्योंकि वो थोड़ा लाइट है। सो अगर आपके पास मैक नहीं है तो आप जस्ट यहाँ से एंड्रॉइड का जो एंड्रॉइड का जो वर्चुअल डिवाइस है वो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं, सही है। एंड्रॉइड का वर्चुअल डिवाइस लॉन्च करके आप यहाँ से अपना एप्लीकेशन रन कर दें तो आपका ये एप्लीकेशन रन हो जाएगा, सही है। ये मूव नहीं कर रहा अभी, ओके हमारे पास यहाँ पर इनिशियल जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अब ये हमारे पास जो इनिशियल जो एक प्रोजेक्ट क्रिएट होता है, ये जस्ट हमारे पास जो काउंटर एप्लीकेशन जो हम दोबारा स्टार्ट से बनाएंगे, तो दैट सेम काउंटर एप्लीकेशन एंड देन हम क्या करेंगे, इसका कोड रिमूव करके इसको दोबारा स्क्रैच से बनाएंगे। सो दैट्स हाउ तो हमारा ये एप्लीकेशन रन हो रहा है। तो इट्स एक्चुअली डाउनलोडिंग सम फ्लटर टूल, सो दैट्स व्हाई वी आर गोना क्लोज इट एंड यहां से हम क्या कर देते हैं, उसको सिमुलेटर को क्लोज करके एंड्रॉइड का जो अपना सिमुलेटर है वो यूज करते हैं। अच्छा, अगर आपके पास विंडोज सिस्टम है या मैक भी है तो आप एक लाइट सिमुलेटर यूज करना चाहें तो आपके पास ऑप्शन है जेनीमोशन का, तो आप जेनीमोशन का जो सिमुलेटर है वो भी यूज कर सकते हैं। बट राइट नाउ जेनीमोशन का थोड़ा सा इशू है मेरे सिस्टम में, उसको मैंने प्रॉपर सेटअप नहीं किया, तो जेनीमोशन का जो सिमुलेटर है वो काफी लाइट है एंड दैट्स गोना बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू। अगर आपका सिस्टम ज्यादा लोड नहीं बर्दाश्त कर सकता, सिस्टम के स्पेक्स थोड़े कम है, तो देन प्रेफरेबल इज कि आप जो है ना जेनीमोशन का सिमुलेटर यूज करें। बट राइट नाउ माई सिस्टम इज लाइक अ लिटिल बिट बेटर, सो ये बर्दाश्त कर लेगा। सो दैट्स व्हाई वी आर गोना यूज एंड्रॉइड का जो अपना एंड्रॉइड स्टूडियो का अपना जो एंड्रॉइड वर्चुअल डिवाइस है उसको यूज कर लेते हैं। सो अनटिल हमारा एप्लीकेशन रन हो, जब तक हमारा एप्लीकेशन रन होता है हम थोड़ा सा अपने ये जो हमारा जो फर्स्ट प्रोजेक्ट है उसकी तरफ आ जाते हैं। अभी जो एप्लीकेशन रन होगा, सो दिस वुड बी द एप्लीकेशन। अभी हमारा यहाँ पर जो एप्लीकेशन रन होगा तो वो यही सेम एप्लीकेशन होगा, सही है। अब इसमें क्या है, हमारे पास यहाँ पर देखें ऊपर टॉप पे एक ऐप बार है एंड देन यहाँ पर हमारे पास एक टेक्स्ट का विजिट है
एंड देन हमारे पास अगेन एक टेक्स्ट है और यहाँ पर एक बटन है. इस बटन को हम फ्लोटिंग एक्शन बटन बोलते हैं. फर्स्ट लेट्स रन दिस एप्लीकेशन एंड देन वी आर गोइंग टू डिस्कस स्टेप बाय स्टेप. और उसके बाद हम ये करेंगे कि सारा कोड रिमूव करके फर्स्ट ऑफ ऑल हम कुछ थोड़े बेसिक्स जो विजिट्स हैं उसको डिस्कस करेंगे. एंड देन आफ्टर बेसिक विजिट्स हम इसी सेम एप्लीकेशन को दोबारा से रीडिजाइन करेंगे स्क्रैच से, बिल्कुल फ्रॉम जीरो से. अच्छा, फर्स्ट टाइम रन होने में ये थोड़ा सा टाइम लेगा. एंड देन उसके बाद हमारे पास यहाँ पर हार्ड रीलोड एंड हार्ड रिस्टार्ट के ऑप्शंस हैं. दूसरी बात इसमें ये है कि जब फर्स्ट टाइम अपना एक बिल्ड जनरेट करते हैं तो वो काफी ज्यादा टाइम लेता है, क्योंकि वो स्टार्ट से बिल्कुल स्क्रैच से ही आपका बिल्ड जनरेट करता है. एंड देन अगर आपका एक बिल्ड स्टार्ट से ऑलरेडी जनरेटेड है तो आप जस्ट आप जब दोबारा से नया बिल्ड जनरेट करेंगे तो उसमें इतना ज्यादा टाइम नहीं लगता. वो विदिन लाइक 10-20 सेकंड्स जो है ना आपका बिल जनरेट हो जाता है, क्योंकि वो पुराने अब एंड्रॉइड स्टूडियो का जो अभी राइट नाउ जो बिल जनरेशन का जो प्रोसेस है वो काफी इंप्रूव हो चुका है. पहले ये था कि बिल्कुल स्टार्ट से स्क्रैच से ही आपका दोबारा से बिल जनरेट हो रहा था. अभी उन्होंने काफी इंप्रूव कर दिया है एंड अभी ये होता है कि आपका जो ऑलरेडी बिल्ड जनरेट हुआ है उसी में कुछ चेंजेस करके उसी को आपको आपके एप्लीकेशन में दोबारा से रीइंस्टॉल कर देता है, आपके सॉरी डिवाइस से रीइंस्टॉल कर देता है. So right now that process is a bit easier. So we are gonna wait until this application runs and then hum move karte hain next steps ki taraf. Until then agar koi question right now samne aa rahe hain aapko abhi humne kuch थोड़ी बहुत डिस्कशन की है उस टाइम तक अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन है तो आप बिल्कुल अपने क्वेश्चन कर सकते हैं. एंड अगर क्वेश्चन नहीं है सो देन लेट्स मूव टू अनी टॉपिक एंड डिस्कस लिटिल बिट अबाउट दैट. ओके, आई होप सो कि अगर क्वेश्चन नहीं है तो दैट्स व्हाई let's move to a topic which needs a little bit discussion over here. अच्छा, हमारे पास Android के sorry Android नहीं Flutter के and Dart के बहुत सारे resources already available हैं. Dart की जो basic documentation है जो steps हैं, first of all यहाँ पर अगर आप लोगों को याद हो मैंने एक assignment share किया था. कल मैंने दो assignments post किए थे. एक रीडिंग असाइनमेंट था, उसमें जो फ्लटर के जो बेसिक्स हैं वो कवर करने थे. एंड देन जो नेक्स्ट असाइनमेंट था उसमें एक मिनट ये ओपन हो जाए तो आपको मैं यहाँ पर जब तक हमारा एप्लीकेशन बना होता है तो हम ये चीजें डिस्कस कर लेते हैं. अच्छा, यहाँ पर मैंने एक असाइनमेंट पोस्ट किया था. आई डोंट नो कि आपके से किस किसने वो असाइनमेंट देखा हुआ है एंड सबमिट तो आई थिंक अभी तक किसी ने भी नहीं किया. अगर आपने अभी तक सबमिट नहीं किया तो कोशिश करें इसको सबमिट कर दें. इससे मेरा नहीं फायदा, आप लोगों का फायदा ही है. आप इसे गो थ्रू करेंगे तो आपको आगे चीज़ें समझने में आसानी होगी. सो हमारे पास जो बेसिक डार्ट की डॉक्यूमेंटेशन है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इसको एक बार गो थ्रू करें. इसमें जो मेन जो टॉपिक्स हैं जो आपको देखने चाहिए उसमें वेरिएबल्स हैं, स्ट्रिंग्स हैं, लिस्ट हैं, मैप्स हैं, फंक्शंस हैं एंड क्लासेस इन डिटेल. सही है, जो भी नई लैंग्वेज आप स्टार्ट करते हैं तो आप इस तरह ना करें कि डायरेक्टली किसी फ्रेमवर्क पे जाके शिफ्ट करें. फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये करें कि आपको ऑलरेडी प्रोग्रामिंग, फर्स्ट स्टेप तो ये कि आपको ऑलरेडी प्रोग्रामिंग आनी चाहिए. अगर आपको ऑलरेडी प्रोग्रामिंग आती है सो देन नेक्स्ट स्टेप इज कि आप डायरेक्टली जंप ना करें फ्रेमवर्क पे. आप जस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल जो नई लैंग्वेज जिस पर आप शिफ्ट कर रहे हैं उसको थोड़ा सा देखें, उससे कोई थोड़ा सा गो थ्रू हो, जो बेसिक चीजें हैं वो देखें एंड देन आप जाके फ्रेमवर्क पे शिफ्ट करें. सो माय रिकमेंडेशन इज अगेन असाइनमेंट मैंने पोस्ट किया हुआ है. आप एक जो बेसिक जो डार्ट के फंक्शनलिटीज हैं डार्ट लैंग्वेज के उसको आप देखें कम से कम.
स्पेशली जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो वेरिएबल्स हैं। आप वेरिएबल्स देखें कि वेरिएबल्स में हमारे पास टाइप्स कौन कौन से हैं। एक हमारे पास अगर आप जनरल वेरिएबल क्रिएट करते हैं तो हमारे पास वार है, मतलब यहाँ पे आप इसको कोई खास टाइप नहीं दे रहे हैं, ये किसी भी टाइप का वेरिएबल ले सकता है। सो डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे उसको वैल्यू कौन सी दे रहे हैं, सही है। सो दिस इज जनरल, सही है। एंड सेम वर्क्स फॉर डायनेमिक एज वेल। सो इसमें थोड़ी बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है वार एंड डायनेमिक में, बट मोस्टली काम तकरीबन दोनों का सेम ही है। मतलब इसका भी टाइप डायनेमिक ही होता है जब आप जो वैल्यू आप इसको पास करते हैं, बट इसमें जस्ट एक डिफरेंस है कि ये वैल्यू जो है ना वो कंपाइल टाइम पे क्रिएट होगी, ये टाइप जो है ना कंपाइल टाइम पे करेगा, या दूसरे में ऑप्शन पर हमारे पास है कि वो रन टाइम पे आपका जो टाइप है वो डिफाइन करेगा। सो दिस इज लिटिल बिट डिफरेंस इन कि हमारे पास डायनेमिक और वार में ये थोड़ा सा डिफरेंस है। एंड देन आप स्पेसिफिकली जो है ना आप उसका नाम भी जो टाइप है वो भी डिफाइन कर सकते हैं। जब आप टाइप डिफाइन करेंगे तो आपने जस्ट उसी टाइप का वेरिएबल, उसी टाइप की वैल्यू उसको असाइन कर सकते हैं। सेम इज फॉर लाइक इंटीजर, आप टाइप अगर देना चाहें, सही है। दूसरा हमारे पास में फाइनल वेरिएबल्स हैं। फाइनल हमारे पास आप कॉन्स्टेंट टाइप समझ लें कि फाइनल तो नहीं होता, सॉरी फाइनल कॉन्स्टेंट नहीं है, बट फाइनल में ये कि उसको जब फर्स्ट वैल्यू असाइन करते हैं वो दोबारा उसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं, सही है। सो दिस इज फाइनल। एंड फाइनल एंड कॉन्स्टेंट का काम तो तकरीबन दोनों का सेम है, बट पर्पज दोनों का डिफरेंट है। इसमें भी वही कंपाइल टाइम कॉन्स्टेंट्स होते हैं। अब कॉन्स्टेंट हमारे पास है वो हमारे पास कंपाइल टाइम कॉन्स्टेंट्स है। ये हमारे पास जो है ना ये जो कॉन्स्टेंट्स है ये हमारे पास रन टाइम पे क्रिएट होता है। सो ये स्मॉल सा डिफरेंस है इन दोनों में। एंड देन जो आप आगे के जो टॉपिक्स हैं आप कोशिश करें उसको गो थ्रू हो, वो जरूरी है। आप जब हम आगे काम करेंगे तो आई वोंट बी डिस्कसिंग दीज स्टेप्स, ऑल दीज वेरिएबल्स एंड दोज फीचर ऑफ डार्ट लैंग्वेज स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि ये काफी बहुत बड़ी डॉक्यूमेंटेशन है। इसको आप खुद गो थ्रू करें ताकि आपके लिए भी चीजें आसानी हो। सो हमारा एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो चुका है, तो वी आर गोना शिफ्ट बैक टू अवर एप्लीकेशन। अच्छा, तो स्टार्ट में जब आप फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं इनिशियली, तो आपका एक एग्जांपल एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली डायरेक्टली क्रिएट हो जाता है, दैट कम्स फ्रॉम गिटहब, और लाइक आपके फ्लटर का जो प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर है, फ्लटर की जो डायरेक्टरी है उसमें ऑलरेडी ये प्रोजेक्ट मौजूद होता है। वो प्रोजेक्ट क्रिएट करके आपको जस्ट एक एज अ बॉयलर प्लेट प्रोवाइड कर देता है। सो दिस इज अवर इनिशियल, जब आप क्रिएट करते हैं तो यहाँ तक तो आपका सारा काम आपको खुद करना चाहिए था अभी तक, क्योंकि मैंने सारे स्टेप्स पोस्ट किए थे तो यहाँ तक आपका काम खुद होना चाहिए था। बट एनी हाउ अगर आपने नहीं किया तो हमने यहाँ पर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सो दिस इज जस्ट अ काउंटर एप्लीकेशन। इसमें हमारे पास यहाँ पर ऐप बार है टॉप पे, एंड देन हमारे पास जो बॉडी एरिया आपको व्हाइट नजर आ रहा है, एंड देन बॉडी एरिया में हमारे पास ये कुछ दो विजेट्स हैं टेक्स्ट के, एंड देन हमारे पास यहाँ पर एक बटन है। सो दिस इज इस बटन को हम फ्लोटिंग एक्शन बटन बोलते हैं। सो ये सारी चीजें हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं, जितना भी हमारा कोड है उसको हम रिमूव कर देते हैं राइट नाउ, सही है। ओके, हमने अपना कोड सारा कोड हमने यहाँ से रिमूव कर दिया है। एंड देन जब इसको मैं सेव करता हूँ तो यहाँ पर ओके तो हमने यहाँ पर अपना फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया है। अब हम स्टार्ट करते हैं मेन से, हम स्टेप बाय स्टेप पूरे प्रोसेस को डिस्कस करेंगे। जैसे ही आप फर्स्ट जैसे हमारे पास मोस्टली लैंग्वेजेस में होता है, चलें इसको भी हम रिमूव कर देते हैं। तो हमने स्टार्ट करना है इम्पोर्ट से। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने इम्पोर्ट करना है मटीरियल। अब मटेरियल हमारे पास क्या है, ये हमारे पास विजिट्स की लाइब्रेरी है, जो मटेरियल विजिट्स है, सही है। हमारे पास जो मटेरियल विजिट्स हैं ये मोस्टली फोकस्ड होते हैं एंड्रॉइड पे, मतलब एंड्रॉइड जो गूगल ने एंड्रॉइड के जो मटेरियल विजिट्स बनाए हुए हैं वो सारे इसमें मौजूद हैं। एंड देयर लॉट्स ऑफ विजिट्स जो आपके काम आ सकते हैं, और मोस्टली हम मटेरियल विजिट्स ही यूज करते हैं। इसके साथ साथ आप एक हमारे पास एक और लाइब्रेरी है कुपरटिनो विजिट्स की, तो आप कुपरटिनो विजिट्स भी यूज कर सकते हैं, फ्लटर स्लैश कुपरटिनो डॉट डॉट। तो कुपरटिनो में ये है कि जो मोस्टली अगर आपको कहीं पे स्पेसिफिकली iOS के जैसे आपने एप्लीकेशन बनाना है, तो आपने कोई ऐसा विजिट है जो जो कि
iOS में डिफरेंट है एंड एंड्रॉइड में डिफरेंट है. लेट्स सपोज अगर हम बात करें डेट पिकर की या टाइम पिकर की, सो जो कुपर्टिनो के डेट पिकर हैं वो डिफरेंट हैं एंड एंड्रॉइड के जो टाइम एंड डेट पिकर हैं वो डिफरेंट है. सो उन केसेस में आप जो है ना फिर कुपर्टिनो के जो विजेट्स हैं वो यूज कर सकते हैं. बट मोस्टली बट कुपर्टिनो के विजेट राइट नाउ इतने ज्यादा बहुत ज्यादा बिल्ड नहीं हुए. हमारे पास मटेरियल विजेट्स काफी सारे मौजूद हैं, बट जो बेसिक जो आपको चाहिए होते हैं जो डिफरेंट है उसमें तो वो आप यूज कर सकते हैं. सो राइट नाउ वी आर नॉट गोना यूज कुपर्टिनो, फॉर नाउ वी आर गोना यूज ओनली मटेरियल विजेट्स. सही है. जिस तरह हमारे पास बहुत सारे एप्लीकेशन में हमारे पास मेन का फंक्शन होता है, इस तरह सेम डार्ट में भी हमारे पास हमारा जो प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट होता है मेन से ही. एंड देन हम क्या करते हैं, अगर आपने एप्लीकेशन रन करना है तो हम स्टार्ट करते हैं रन एप्लीकेशन से. बट राइट नाउ यहाँ पर हम अपनी एप्लीकेशन रन नहीं करते हैं, हम क्या करते हैं फ्लटर के जो थोड़े से बेसिक्स हैं वो देखते हैं. चलें बेसिक्स तो ऑलरेडी हम असाइनमेंट में देख चुके हैं, सो बेसिक्स की तरफ नहीं जाते हैं, हम डायरेक्टली डिस्कस करते हैं ऐप से ही स्टार्ट करते हैं. सो यहाँ पर अगर आपने कोई ऐप बनाना है तो आप जस्ट रन ऐप का फंक्शन है वो यहाँ से कॉल करेंगे. सही है. अब रन ऐप का फंक्शन जो है उसमें आप देखें यहाँ पर इसको एक विजिट चाहिए होता है. ये देखें वन पोजिशन आर्गुमेंट इज रिक्वायर्ड. अगर हम इस पर थोड़ा सा क्लिक करें, अगर आपके पास मैक है तो कमांड एंड कर्सर से कमांड प्रेस करें और कर्सर से आपके पास ये ऑप्शन आ जाता है. अब ये देखें ये एक विजिट लेता है जो हमारे पास कौन सा है. विजिट का टाइप हमारे पास एक जनरल विजिट लेता है, बट यहाँ पर विजिट का जो टाइप होना चाहिए इनिशियली वो हमारे पास हमारा एप्लीकेशन होगा. सही है. अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारे पास है विजिट. अब विजिट हमारे पास क्या है, अब हम विजिट्स की तरफ आते हैं. हम क्या करेंगे हमारा एप्लीकेशन यहाँ से हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको हम एक ऐप विजिट प्रोवाइड करेंगे. सही है. बट अभी तक हमने कोई ऐप का विजिट बनाया नहीं है तो अभी हमें अंदाजा नहीं होता कि ऐप विजिट हमारे पास क्या होगा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं यहाँ पर हम एक विजिट क्रिएट करते हैं. मैं STLES लिखता हूँ, इसको फिर डिस्कस करते हैं दोबारा से. ये शॉर्टकट्स हैं, ये आपके पास जो उसमें भी मौजूद हैं, VS Code में भी हैं और Android Studio में भी मौजूद हैं ये शॉर्टकट्स. यहाँ पर ये है कि आपने विजिट का नाम देना होगा, मतलब क्लास का नाम देते हैं यहाँ पर. सही है. तो उसको मैं कर देता हूँ माय ऐप. क्लास का नाम मैंने कर दिया माय ऐप. एंड यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ माय ऐप. तो मैंने क्या रन करना है, इनिशियली मैंने ये वाला ऐप रन करना है. सही है. अब यहाँ पर बात आ गई है ऐप की, विजिट्स की बात आ गई है. तब हमारे पास ये जो माय ऐप की क्लास है ये एक्सटेंड कर रही है स्टेटलेस विजिट को. सही है. मतलब ये जो स्टेटलेस विजिट है ये द पेरेंट विजिट है जो कि अभी हम यूज करेंगे माय ऐप में. और सेम ये हमारे पास ऑलरेडी विजिट है, इसका जो बिल्ड फंक्शन है उसको हम ओवरराइड कर रहे हैं. बिल्ड का फंक्शन ओवरराइड करने का मतलब ये है कि मतलब हम अपना जो कोड है, अपना प्रोसेस स्टेटलेस की जो फंक्शन है उसी को यूज करके हम अपने जो बिल्ड का फंक्शन ओवरराइड करके यहाँ पर हम अपनी फंक्शनलिटी सारी डालेंगे अभी यहाँ पर. सो बात यहाँ पर विजिट्स की आ गई है. अब विजिट्स हमारे पास क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल विजिट्स को देखते हैं, देन आते हैं हमारे पास जो दो डिफरेंट टाइप ऑफ विजिट्स हैं हमारे पास फ्लटर में उसको देखते हैं. तो विजिट्स हमारे पास जो आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं ना, ये हमारे पास जो टेक्स्ट है ये भी एक विजिट है, ये टेक्स्ट है ये एक विजिट है, ये हमारे पास ये बटन है ये भी एक विजिट है. यहाँ पर देखें ये हमारे पास जो ऐप बार नजर आ रहा है ना, तो ये भी हमारे पास एक विजिट ही है. जो आपके पास UI कंपोनेंट्स है ना हमारे पास, उसको हम विजिट्स बोलते हैं. अब फ्लटर में क्या है, फ्लटर में जो है ना सब कुछ एज अ विजिट कंसिडर होता है. सब कुछ एज अ विजिट कंसिडर होने का मतलब ये है कि हमारे पास यहाँ पर जो हमारा एप्लीकेशन है पूरा वो कंप्लीट एप्लीकेशन एज अ विजिट कंसिडर होता है. सही है. उसके बाद आपकी जो स्क्रीन है ये स्क्रीन एज अ विजिट कंसिडर होता है. इसके अंदर जो दूसरे विजिट्स हैं वो भी एज अ विजिट ही कंसिडर होता है. हमारे पास ये स्क्रीन है, स्क्रीन में ऐप बार है, बॉडी एरिया है, ये विजिट्स हैं, ये हमारे पास बटन है, तो ये सारे एज अ विजिट कंसिडर होते हैं. सो दिस इज हाउ फ्लटर मतलब कंसिडर करता है सबको एज अ विजिट कंसिडर करता है. अच्छा यहाँ पर एक और बात है, यहाँ पर हमारे पास एक स्टेटलेस विजिट है. एंड देन अगर हम देखें यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा ऑप्शन है वो STFUL, तो ये देखें ये हमारे पास स्टेटफुल विजिट है. अब विजिट्स के हमारे पास दो टाइप्स होते हैं फ्लटर में मोस्टली, एक हमारे पास स्टेटलेस है दूसरा हमारे पास स्टेटफुल है. अब स्टेटलेस में क्या होता है,
स्टेटलेस में हमारे पास वो विजिट्स हैं जिसको हम रन टाइम पे चेंज नहीं कर सकते हैं, सही है। अब इसमें क्या है, हमारे पास जो विजिट्स की क्लास है इसमें ये हमें एक बिल्ड का फंक्शन प्रोवाइड करता है, बिल्ड फंक्शन, सही है। बिल्ड फंक्शन क्या करता है, जैसे ही बिल्ड फंक्शन कॉल होता है तो ये हमारा ये यूआई जो रेंडरिंग का प्रोसेस है, ये सारा काम जो है ना ये इसकी जिम्मेदारी है। ये जो बिल्ड फंक्शन है ये हमें ये सारा यूआई बिल्ड करके देता है, सही है। अब स्टेटलेस विजिट में क्या होता है, स्टेटलेस विजिट में ये बिल्ड का फंक्शन आप दोबारा कॉल नहीं कर सकते हैं। जब इसका एक टाइम ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाए, बिल्ड ये जो ऐप का ऑब्जेक्ट है, स्टेटलेस विजिट का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाए उसमें हम जो बिल्ड का फंक्शन है इसको हम दोबारा से ट्रिगर नहीं कर सकते, मतलब ये वन टाइम ट्रिगर होता है इनिशियली, सही है। तो वन टाइम ट्रिगर होने का मतलब ये है कि लेट्स सपोज यहाँ पर जो इनसाइड यूआई है ये जो हम यहाँ से रिटर्न कर रहे हैं इसमें अगर हम कोई चेंज करते हैं रन टाइम पे तो उसको हम अपडेट नहीं कर सकते। तो एज अ होल इसका मतलब ये है कि स्टेटलेस विजिट हम उन केसेस में यूज करते हैं जहां पर हमारे पास यूआई स्टैटिक हो, डायनेमिक ना हो, जो रन टाइम पे चेंज ना हो रहा हो, तो उन केसेस में हम स्टेटलेस विजिट यूज करते हैं, सही। दूसरा ऑप्शन हमारे पास स्टेटफुल विजिट्स का है। तो स्टेटफुल विजिट का जो इसका जो जो स्ट्रक्चर है दोनों का थोड़ा सा डिफरेंट है, बट एनी हाउ ये आप डायरेक्टली वहां से क्रिएट कर सकते हैं, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। आप जस्ट शॉर्टकट है स्टेटलेस एंड स्टेटफुल की, तो आप वो डाल लें तो आपके पास ऑटोमेटिकली विजिट्स क्रिएट हो जाता है। यहाँ पर जस्ट आपने उसका नाम देना है, लेट्स सपोज को मैं कर देता हूँ, लेट्स सपोज फॉर टाइम बीइंग होम स्क्रीन। तो स्टेटफुल में क्या होता है, स्टेटफुल विजिट में ये है कि ये बिल्ड का फंक्शन आप बार बार कॉल कर सकते हैं, सही है। अब बार बार हम कैसे कॉल करेंगे, कहाँ से कॉल करेंगे, वो अलग डिस्कशन है, बट इसका मतलब ये है कि अगर हम इसको बार बार कॉल कर सकते हैं तो ये बिल्ड का फंक्शन हमें जो हमारा यूआई है वो रन टाइम पे चेंज करके निकाल सकता है। तो इसका मतलब एज अ होल इसकी समरी ये है कि जो स्टेटफुल विजिट है उसको हम एज अ डायनेमिक विजिट यूज कर सकते हैं, मतलब अगर आपके पास स्क्रीन पे कोई वैल्यू डायनेमिकली चेंज हो रही है तो वहां पर हमने कौन सा विजिट यूज करना है, स्टेटफुल विजिट यूज करना है। अगर कोई वैल्यू स्टैटिक है चेंज नहीं हो रही तो उसको हम एज अ स्टैटिक विजिट ही लेंगे, मतलब अगर स्टैटिक है तो उस केस में हम उसको स्टेटलेस एक्सटेंड करेंगे, और अगर हमारे पास वो विजिट डायनेमिकली चेंज होती है या कोई स्क्रीन है वो डायनेमिकली चेंज होता है, लेट्स सपोज अभी यहाँ पर ये स्क्रीन है ना तो इसमें ये वैल्यू देखें ये डायनेमिकली चेंज हो रही है, तो इस स्क्रीन का जो टाइप होगा वो क्या होगा, वो स्टेटफुल होगा क्योंकि इसमें डायनेमिकली वैल्यू चेंज हो रही है। एंड अगर कोई वैल्यू चेंज नहीं हो रही, लेट्स सपोज एक स्क्रीन होता जिसमें वैल्यू चेंज ना होती तो उसको हम एज अ स्टेटलेस विजिट लेते हैं क्योंकि डायनेमिकली रन टाइम पे वहां पे कोई चेंज नहीं आ रहा। तो अगर डायनेमिकली रन टाइम पे चेंज नहीं आ रहा तो बिल्ड का फंक्शन दोबारा कॉल करने की जरूरत नहीं है, एंड देन अगर कॉल करने की जरूरत नहीं तो स्टेटफुल विजिट यूज करने की जरूरत नहीं है। और वजह यह है कि स्टेटफुल जो विजिट है ये जो आपकी जो डिवाइस रिसोर्सेज है ये ज्यादा लेता है, सो दैट्स व्हाई कहीं पर अगर आपको लगता है कि आपको स्टेटफुल विजिट की जरूरत नहीं है तो आप स्टेटफुल विजिट यूज ना करें, स्टेटलेस से ही अगर आपका काम चलता है सो दैट्स एनफ, आप उसी से अपना काम चला लें। सो दैट्स अबाउट स्टेटलेस विजिट एंड स्टेटफुल विजिट। बाकी जो असाइनमेंट मैंने पोस्ट किया था उसमें काफी सारी डिटेल्स हैं, अगर आप लोग अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के, आई थिंक आप लोग बहुत ज्यादा फ्री हैं, बिजी हैं, तो आप थोड़ा सा टाइम निकाल के अपने बिजी स्केड्यूल से उसको थोड़ा सा रीड करें, सो दैट वुड बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। सो दैट्स द बेसिक प्रोसेस राइट नाउ। यहाँ पर अभी इसमें बिल्ड में जनरेशन में कोई इशू है थोड़ा सा, तो इस वजह से यहाँ पर वो दोबारा से रिस्टार्ट करना पड़ेगा इस एप्लीकेशन को। सो लेट्स रिस्टार्ट दिस एप्लीकेशन। सो यहाँ पर हमने थोड़ी सी डिस्कशन की है स्टेटफुल विजिट की एंड स्टेटलेस विजिट की, सही है। अच्छा एक काम हमने स्टार्ट से नहीं किया जो कि स्टार्ट से करना चाहिए था, बट एनी हाउ आई एम कमिंग टुवर्ड्स दैट पॉइंट। डायरेक्टली स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं हमारे पास फ्लटर प्रोजेक्ट का, सही है। हमारा जो काउंटर का एप्लीकेशन है जब तक ये रन होता है हम डायरेक्टली स्ट्रक्चर एक्सप्लेन कर देते हैं। हमारे पास जो काउंटर एप्लीकेशन है, लेट्स सपोज ये हमारा एक काउंटर एप्लीकेशन था, सही है। इसमें हमारे पास मल्टीपल फोल्डर्स हैं, ये हमारे पास ये हिडन है तो उसको आप छोड़ दें राइट नाउ, काम नहीं है। जो काम के फोल्डर है हमारे वो एक एंड्रॉइड का फोल्डर है, एक ये iOS का फोल्डर है और एक हमारे पास ये लिब का फोल्डर है, सही है लिब का। अब एंड्रॉइड में क्या होता है, ये एंड्रॉइड का जो फोल्डर है इसमें आपके पास पूरा एंड्रॉइड का एक कम्प्लीट प्रोजेक्ट क्रिएट हुआ होता है, सही है। अब होता क्या है, आपका जो हमारे पास फ्लटर में जो बिल्ड जनरेट होता है वो एज अ मॉड्यूल एड होता है एंड्रॉइड एंड iOS में, सही है। वो एग्जैक्टली पार्ट ऑफ वो मतलब उसका पार्ट बन जाता है, सही है। तो इसमें जो बिल जनरेट होते हैं तो एंड्रॉइड का बिल हम यहाँ से जनरेट करते हैं, सॉरी
ये जो एंड्रॉइड का बिल जनरेट होता है तो वो प्रोजेक्ट इसमें काम आता है. एंड देन फॉर iOS, सो दिस वन विल बी वर्किंग. सो ये हमारे पास एंड्रॉइड का फोल्डर है, ये iOS का फोल्डर है. अभी लेट्स सपोज अगर आपने एंड्रॉइड के बिल जनरेट करना है या आपने कोई प्लगइन ऐड करना है तो उसमें अगर एंड्रॉइड नेटिव के कुछ सेटिंग्स हैं तो वो हम यहाँ से करते हैं. एंड्रॉइड का जो फोल्डर है ना इसी में करेंगे. लेट्स सपोज में ग्रेडल का फोल्डर है, बिल डॉट ग्रेडल है, तो उसको हम यहाँ से यूज करेंगे. एंड देन अगर iOS का फोल्डर है तो iOS की जो सेटिंग्स है वो हम यहाँ से करेंगे, जितनी भी सेटिंग्स है मोस्टली. ये कंप्लीट iOS का एक प्रोजेक्ट है, iOS का जो फोल्डर है. कुछ सेटिंग्स करेंगे बट राइट नाउ अभी हमें सेटिंग्स की जरूरत नहीं है. जब सेटिंग्स की जरूरत आएगी तो देन वी विल बी डिस्कसिंग इट. ओके. एंड देन अच्छा इसमें एक और बात भी है. अगर हम अभी कुछ लोग बोलते हैं कि फ्लटर हमारे पास कितना स्ट्रॉन्ग है, मतलब उसमें हम कितना काम कर सकते हैं. बाद वो कहते हैं कि यार अभी इतना ज़्यादा मेच्योर नहीं हुआ, तो जो काम एंड्रॉइड नेटिव में होता है वो फ्लटर में नहीं होता. तो उसका आंसर ये है कि लेट्स सपोज अगर कोई मॉड्यूल जो है ना वो पॉसिबल नहीं है डायरेक्टली फ्लटर के अंदर, तब उसको डायरेक्टली यहाँ पर एंड्रॉइड नेटिव में इम्प्लीमेंट करके आपका जो एंड्रॉइड का फोल्डर है, एंड्रॉइड का जो कोड है उसके साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं उसको. लेट्स सपोज हार्डवेयर का जो काम है उसका ज्यादा इतना सपोर्ट राइट नाउ फ्लटर में नहीं है. हार्डवेयर की इतनी लाइब्रेरीज राइट नाउ मौजूद नहीं है फ्लटर में. सो फॉर दैट आप क्या कर सकते हैं, आप जो है ना वो सारा काम आप एंड्रॉइड नेटिव में कर लें. यहाँ पर नेटिव है, यहाँ पर एक पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट है नेटिव का. अगर किसी ने एंड्रॉइड नेटिव में काम किया हो तो उसको यहाँ पर अंदाजा होगा. ये देखें पूरा एक कंप्लीट प्रोजेक्ट है उसका. इसका कोड यहाँ पे है, ये इसका फर्स्ट वो फोल्डर है मेन एक्टिविटी. सो आप ये सारी इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पर करके हमारे पास एक ऑप्शन है फ्लटर चैनल्स की. तो चैनल्स के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं अपने दूसरे एप्लीकेशन के साथ. सो दैट्स हाउ इट्स गोना वर्क. एंड देन iOS का जो फोल्डर है, iOS का काम आप यहाँ पर कर सकते हैं नेटिव का, और उसको फिर आप कनेक्ट कर सकते हैं सो दैट्स हाउ दिस वन इज गोना वर्क. अच्छा जो एंड्रॉइड का हमारा कोड है मोस्टली वो होता है लिब के अंदर, सही है. लिब के अंदर हमारा सारा एंड्रॉइड कोड मौजूद होगा. अभी जो हमने हमारे पास यहाँ पे फाइल ओपन दी मैन डॉट डॉट की, तो हमारे पास यहाँ पर लिब के अंदर है, सही. एंड देन जो दूसरे इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं इसमें वो हमारे पास हैं pubspec.yaml. pubspec.yaml में हम क्या करते हैं, जो हम प्लगइन्स इंस्टॉल करते हैं, जितनी भी इंस्टॉलेशन करते हैं ना, तो वो हम इन फोल्डर्स में करते हैं. राइट नाउ अभी हम इसको यूज नहीं करेंगे. जब यूज आएगी तो इसको हम इंशाल्लाह फिर यूज करेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा. सो दैट्स हाउ इट्स गोना वर्क. तो ये थोड़ा सा डायरेक्टरी स्ट्रक्चर के बारे में. अच्छा अभी यहाँ पर हमने एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया था, रन एप्लीकेशन. हमने ये एप्लीकेशन रन किया है, ये एप्लीकेशन रन हो चुका है. जस्ट यहाँ पर राइट नाउ जस्ट एक कंटेनर शो हो रहा है. सो हम क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ से रिटर्न नहीं करते, हम यहाँ से रिटर्न करते हैं एक एप्लीकेशन मटीरियल ऐप. अब मटीरियल ऐप का जो विजिट है ये हम यहाँ से राइट नाउ रिटर्न कर रहे हैं, सही. अब ये सेम मटेरियल ऐप आपका जो है ना एंड्रॉइड में भी बनेगा और iOS में भी बनेगा. अब इसमें वो कोई बात नहीं है कि ये मटेरियल का जो ऐप है ये तो जस्ट मटेरियल तो एंड्रॉइड के लिए यूज़ करते हैं, iOS के लिए यूज़ नहीं कर सकते, तो वो बात इसमें नहीं है. इसको आप एंड्रॉइड और iOS दोनों के लिए इसका बिल जनरेट होगा, सही है. अब इसमें कुछ इंटरनल फंक्शनलिटीज़ हैं कि आपका जो राउटिंग का जो प्रोसेस है वो कैसे होगा. तो इसमें जो राउटिंग का जितना भी प्रोसेस है वो मटेरियल ऐप मटेरियल का जो राउटिंग का प्रोसेस है वो आएगा. मतलब जो नेविगेशन है, आप एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे जाते हैं, ज्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं, बट अगर आप एडवांस लेवल पे जाते हैं ना, अगर आप कुछ बहुत बड़े बहुत स्पेसिफिक एप्स बनाते हैं बड़ी कंपनीज के लिए, तो उसमें फिर ये होता है कि वो उनकी ये रिक्वायरमेंट्स होती है कि जो राउटिंग का प्रोसेस है वो भी एग्जैक्टली iOS का हो, और उसमें फिर बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो फिर वो iOS के हो. तो उन केसेस में आप यहाँ पर मटीरियल ऐप के बजाय आप कुपर्टिनो ऐप भी यूज कर सकते हैं, सही है. ये देखें आपके पास कुपर्टिनो ऐप है, बट राइट नाउ ये देखें आप कुपर्टिनो ऐप भी यूज कर सकते हैं यहाँ से, बट हमने यहाँ पर ऊपर कुपर्टिनो का जो कुपर्टिनो का जो पैकेज है वो हमने यहाँ पर इम्पोर्ट नहीं किया था. तो अभी जब हमने इम्पोर्ट किया तो आप कुपर्टिनो ऐप भी यूज कर सकते हैं. अब हमारे पास ये कंप्लीट ऐप का विजिट है. अब ऐप की विजिट की हमें जरूरत क्यों है, इसमें असल में इसलिए हमें बहुत सारे प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करता है जिसको हम अपने एप्लीकेशन के लिए यूज कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, सिंपल एग्जाम्पल आपको दे दूं कि हमारा जो राउटिंग का प्रोसेस है वो सारा ये सेट करता है हमें.
एंड इसके अलावा जो है ना आपका जो पूरा प्रोजेक्ट का जो थीम है आप यहाँ से थीम्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। लेट्स सपोज आपने एक एप्लीकेशन बनाया जिसमें दो थीम्स हैं, डार्क थीम भी है और उसमें जो ब्राइट थीम है वो भी है, तो उन केसेस में आप जो ये जो मटेरियल मटेरियल ऐप है या कुपरटिनो ऐप का जो हमारे पास विजिट है इसमें वो सेटिंग हम कर सकते हैं। सही है, तो राइट नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करते हैं मटेरियल ऐप से। अच्छा, अब मटेरियल ऐप में हमारे पास जो ऑप्शन है जिसको हम यूज करेंगे, हमारे पास है टाइटल, तो इसको मैं कर देता हूँ काउंटर ऐप। सही है, एंड देन इसका होम है। अब होम हमारे पास क्या है, अब होम हमारे पास वो स्क्रीन है, वो विजिट है जो फर्स्ट आपके पास यहाँ पे स्क्रीन पे रेंडर होगा। सही है, अब हमें ये एक राउट प्रोवाइड करता है, मतलब ये फर्स्ट ऑफ ऑल आपका आपका होम स्क्रीन कौन सा होगा, तो वो स्क्रीन वो उस स्क्रीन का जो विजिट है वो हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। सही है, तो राइट लेवल से अगर मैं होम स्क्रीन में जैसे कंटेनर डाल दूँ तो वो कंटेनर मुझे शो करेगा यहाँ पर, जस्ट एक सिंपल कंटेनर होगा वो हमें यहाँ पे शो कर देगा। अभी हमें यहाँ पे कंटेनर शो हो रहा है बट उसका असल में कलर जो है ना वो कलर का ट्रांसपेरेंट है, तो इस वजह से हमें स्क्रीन पे कुछ भी नजर नहीं आ रहा। लेट सपोज ये जो कंटेनर का हम कलर चेंज कर सकते हैं, इसको मैं कलर दे दूँ कलर डॉट वाइट, इसका जो कलर है ये हमारे पास बिल्कुल वाइट हो गया है। सही है, सो होम में हम क्या करते हैं, हमने होम में होम का विजिट देना होता है। सही है, अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो क्या है, हम एक विजिट बनाते हैं, हम एक स्क्रीन बनाते हैं यहाँ पर। सही है, अपने लिए एक स्क्रीन का विजिट बनाते हैं। सही है, उसको मैं होम स्क्रीन का नाम दे देता हूँ। स्टेटस विजिट ही बनाते हैं होम स्क्रीन, और होम में हम यहाँ पर होम स्क्रीन डाल देते हैं। अच्छा, अब ये हमारे पास होम स्क्रीन का विजिट यूज कर रहा है। अब होम स्क्रीन क्या कर रहा है, यहाँ से जस्ट एक सिंपल कंटेनर रिटर्न कर रहा है। सही है, तो कंटेनर का हम कलर अगर चेंज कर दें, कलर क्या कर देते हैं, कलर ये देखिए हमारे पास ये पूरा एक कंटेनर आ रहा है। सही, तो ये पूरा स्पेस जो है ना ये कंटेनर पूरा स्पेस ले रहा है। चीजों को डिस्कस करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सो जो बेसिक प्रोसेस है आई होप सो कि उसकी समझ आ गई आपको। सही है, तो ये हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, ये हमारे पास ऐप का विजिट है। सही है, ऐप का विजिट में हम क्या रिटर्न कर रहे हैं, मटेरियल ऐप, और मटेरियल ऐप में हमारे पास टाइटल क्या है ऐप का, तो वो काउंटर ऐप है। अब ये टाइटल कहाँ पे आता है, अब ये देखें आप जब इस पे क्लिक करते हैं ना, ये देखें यहाँ पर जो आपके पास अभी ये नेम देखें, ये नेम जो आ रहा है ये असल में ये टाइटल है। सही है, इसको मैं लेट सपोज चेंज करता हूँ, इसको मैं काउंटर एप्लीकेशन से रिमूव करके इसको मैं टेस्ट ऐप करता हूँ, इसको सेव करते हैं। अब ये देखा टेस्ट ऐप आ रहा है यहाँ पर। सही है, सो ये मटेरियल ऐप का जो ये टाइटल असल में आपके पास वहां पर आता है। सो लेट्स मेक इट काउंटर ऐप। सो अब हम आ गए हैं होम स्क्रीन पे। अब जब हम होम स्क्रीन पे हैं तो होम स्क्रीन पे है हमारे पास अभी यहां से हमने काम स्टार्ट कर रहा है अपना। सही है, अब एक दूसरा विजिट हम डिस्कस करेंगे, कंटेनर तो हमारे पास जस्ट कंटेनर है, कंटेनर को हम डिटेल में देखेंगे। इसके बाद हमारे पास एक और विजिट है जिसको हम बोलते हैं स्केफोल्ड विजिट, को हम थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं कि स्केफोल्ड विजिट हमारे पास क्या है। हमारे पास जो स्क्रीन है मेन मोस्टली जो स्क्रीन है उसमें ये हमारे पास एक स्केफोल्ड विजिट है। स्केफोल्ड विजिट हमारे पास एक स्क्रीन का जो विजिट है ना वो हम मोस्टली एज स्केफोल्ड विजिट को हम एज पूरा स्क्रीन के लिए वो विजिट यूज करते हैं। ये हम क्यों यूज करते हैं, उसमें हमारे पास असल में बहुत सारी प्रॉपर्टीज अवेलेबल है। प्रॉपर्टीज में कौन कौन सी है, इसमें हमारे पास असल में ऐप बार भी अवेलेबल है, इसमें हमारे पास बॉडी का एरिया भी अवेलेबल है, इसमें हमारे पास फ्लोटिंग एक्शन बटन भी अवेलेबल है, इसमें हमारे पास बॉटम शीट भी अवेलेबल है, इसमें हमारे पास जो है ना बॉटम नेविगेशन बार भी अवेलेबल है। सही है, तो लेट्स सपोज अगर आपके पास एक एप्लीकेशन है, हम एग्जांपल ले लेते हैं इस ऐप का जो हमारे पास प्रोजेक्ट नंबर वन है। अब इसमें देखिए, इसमें हमारे पास एक फ्लटर डेमो होम पेज है, ये हमारे पास
ये हमारे पास जो है ना ये ऐप बार है इसका, एंड देन ये ये बॉडी एरिया है, एंड देन हमारे पास ये दो विजिट्स हैं, एंड देन हमारे पास ये फ्लोटिंग एक्शन बटन है, सही है। तो अगर आपने कुछ इस टाइप का यूआई बनाना है तो आप क्या करें, अगर आपने इस टाइप का यूआई बनाना है तो उसके लिए आपको जो मटेरियल ऐप का जो विजिट है वो यूज करना, सॉरी मटेरियल ऐप का नहीं, स्केफल का जो विजिट है वो यूज कर सकते हैं, क्योंकि स्केफल के विजिट में ये सारे काम जो है ना ऑलरेडी, ये सारी प्रॉपर्टीज ऑलरेडी मौजूद है, सही है। अगर आप क्या करते हैं, अगर आप इसको कस्टम बनाना चाहें तो आप इसको कस्टम भी बना सकते हैं, सही है। बट वो आप, अगर आपके पास एक चीज ऑलरेडी अवेलेबल है, एक फ्रेमवर्क आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा है, इजीली आप उसको यूज कर सकते हैं, सो आप स्क्रैच से क्यों स्टार्ट करें, सही है। तो जो हमारे पास जो स्केफल्ड का विजिट है उसमें ये सारी प्रॉपर्टीज मौजूद है, यहाँ पर जो मैंने अभी मेंशन किया है, सही है। इसके अलावा ये बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं जो आप यूज कर सकते हैं, बट राइट नाउ जस्ट हम इन्हीं को यूज करेंगे, सो इसमें हम कुछ थोड़े से प्रॉपर्टीज यहाँ पर यूज करेंगे। सो दिस इज अबाउट मेन स्केफल्ड विजिट। अब स्केफल्ड विजिट को हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे, बट एक शॉर्ट सा एक 10 मिनट का हम ब्रेक लेते हैं, एक शॉर्ट 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, एंड देन वी स्टार्ट अगेन। कुछ थोड़ा सा आप लोग भी शॉर्ट सा ब्रेक लेते हैं। सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम बैक। जिन लोगों ने अभी ज्वाइन किया है उनके लिए मैं थोड़ा सा डिस्कस कर दूं कि हमने जस्ट एक इनिशियल ऐप बनाने पे काम स्टार्ट किया हुआ है। इतना ज्यादा काम तो अभी तक नहीं हुआ, जस्ट हमने इनिशियल प्रोजेक्ट क्रिएट किया है जस्ट, एंड देन उसके बाद हमने जस्ट ये थोड़ी सी कोडिंग की है। जिस तरह हमारे पास दूसरे एप्लीकेशन में, दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे काम होता है, जो दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में, हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट होता है मेन से, हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होता है मेन से, तो एग्जैक्टली इसमें भी मेन से ही हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होगा। अगर आपने, अगर आपका यूआई का प्रोजेक्ट है डार्ट में, क्योंकि यहाँ पर हम डार्ट यूज कर रहे हैं, लैंग्वेज डार्ट यहाँ पे लैंग्वेज यूज हो रही है, फ्लटर में, फ्लटर फ्रेमवर्क में डार्ट जो लैंग्वेज है वो यूज करते हैं। सो अगर आपने एप्लीकेशन रन करना है तो हम कौन सा फंक्शन है, रन ऐप का फंक्शन है वो कॉल करते हैं, और उसमें हम जो हमारी क्लास है, जो हमारी ऐप की क्लास है उसको हम कॉल करते हैं, सही है। यहाँ पर हमने ऐप की क्लास क्रिएट की है। अब ये हमारे पास जो है ना स्टेटलेस विजिट है, अब ये एक्सटेंड कर रही है स्टेटलेस विजिट क्लास को, सही है। अब स्टेटलेस विजिट क्लास हमारे पास क्या है, एंड देन इसमें हमारे पास दो टाइप के क्लासेस हैं यूआई के लिए, एक स्टेटलेस है, एक स्टेटफुल है। स्टेटलेस हम यूज करते हैं उन केसेस में जहां पर हमें स्टैटिक यूआई चाहिए होता है। स्टैटिक का मतलब ये कि वो रन टाइम पे चेंज नहीं होता, सही है। स्टैटिक का मतलब ये होता है कि अलर्ट सपोज कोई बटन है, अगर आप बटन प्रेस करें तो उससे वो यूआई चेंज ना हो, या आपके पास एक स्टैटिक स्क्रीन आ जाए, तो उन केसेस में हम यूज करते हैं स्टेटलेस विजिट, सही है। अच्छा, जब जब आपको डायनामिक स्क्रीन चाहिए हो जिसमें यूआई चेंज हो रहा हो, जिस तरह फेसबुक का जो टाइमलाइन है वो डायनामिक है, वो टाइम टू टाइम वो चेंज होगा, सही है। जब नई कोई नया बंदा पोस्ट करेगा, आपके पास नोटिफिकेशन आएगी, नोटिफिकेशन आपके पास टॉप पे शो होगी, सो दैट्स अ डायनामिक स्क्रीन, सही है। तो उसमें रन टाइम पे चेंजेस आ रहे हैं, डेटा चेंज हो रहा है, यूआई चेंज हो रहा है, सो वहां पर उन केसेस में आपको एक दूसरा क्लास है स्टेटफुल विजिट का, वो हमें एक्सटेंड करना होता है, सही है। तो राइट नाउ अभी हमने जस्ट स्टार्ट लिया है, तो स्टेटलेस से ही स्टार्ट करते हैं, सही है। स्टेटफुल की तरफ राइट नाउ नहीं जाता। अब हमारे पास इनमें हमारे पास एक फंक्शन है बिल्ड का, ये बिल्ड रिस्पॉन्सिबल होता है आपका यूआई बनाने के लिए, आपका यूआई रेंडर करने के लिए स्क्रीन पे, सही है। और इसी में हम सारा यूआई का कोड डालेंगे पर, सही। अब फ्लटर में ये है कि फ्लटर में एवरीथिंग एज अ विजिट कंसिडर होता है। अब विजिट हमारे पास क्या है, जो यूआई कंपोनेंट्स हैं आपके पास उसको हम विजिट्स बोलते हैं। अब यूआई कंपोनेंट्स है हमारा मतलब जो बटन है वो एक विजिट है, जो आपके पास टेक्स्ट शो हो रहा है वो एक विजिट है, आपके पास ऐप बार है वो एक विजिट है, बॉटम शीट है वो एक विजिट है। जबकि फ्लटर में ये है ना कि सब कुछ एज अ विजिट कंसिडर होता है, आपका जो पूरा एप्लीकेशन है वो एक विजिट होता है। अब उस विजिट के अंदर दूसरे और विजिट्स हैं, उसमें मल्टीपल स्क्रीन हैं, तो हर एक स्क्रीन एज अ विजिट है। अब उस स्क्रीन के अंदर जो है ना दूसरे विजिट्स हैं हमारे पास, उसमें बटन है, टेक्स्ट है, ऐप बार है, बॉटम शीट है, फ्लोटिंग एक्शन बटन है, तो ये सारे हमारे पास उसको हम विजिट्स बोलते हैं, जितने भी यूआई कंपोनेंट्स हैं। सो विजिट, दिस इज व्हाट वी कॉल विजिट, सही है। तो फ्लटर हमें बिल्ट इन प्रोवाइड करता है ऐप के लिए एक विजिट प्रोवाइड कर, इसको बोलते हैं मटेरियल ऐप का विजिट। सो मटेरियल ऐप हमने यूज किया हुआ है, इसके दो जो मोस्टली हम यूज करते हैं राइट नाउ और हियर हम यूज करेंगे, इसमें हमारे पास एक है टाइटल, दूसरा हमारे पास है होम। अब टाइटल में क्या होता है, टाइटल में हमारे ऐप का टाइटल आता है। अभी ये देखें, ये एक
छोटा सा वो ऐप बना के, ये जस्ट हमने यही ऐप रन किया हुआ है यहाँ पर, सही है। अब इस ऐप को अगर मैं मिनिमाइज करता हूँ, ये देखें आपके पास जो ऊपर टॉप पे ये नेम आ रहा है ना, तो ये काउंटर ऐप की ये सेम ये टाइटल आ रहा होता है, सही है। उसके बाद होम में क्या होता है, होम में हम वो स्क्रीन उस स्क्रीन को मेंशन, उस स्क्रीन का ऑब्जेक्ट हम यहाँ पे देते हैं जो हमें फर्स्ट चाहिए होता है, होम स्क्रीन। जब आपका ऐप रन हो ना, आपको टॉप पे जो स्क्रीन शो होगा वो हमने यहाँ पर मेंशन करना है। अक्सर एप्लीकेशन आप ओपन कर उसमें स्टार्ट में स्प्लैश स्क्रीन आता है, फेसबुक ओपन करें तो आपके पास डायरेक्टली वो डाटा नहीं आता, आपको डायरेक्टली वो टाइमलाइन पे नहीं जाता है, वो उसमें वो एफ्लिक का होता है ब्लू स्क्रीन, उसको हम स्प्लैश स्क्रीन बोलते हैं, सही है। तो होम पे हम फिर यहाँ पे वो स्प्लैश स्क्रीन मेंशन करेंगे, सही है। सो होम आपके पास जो फर्स्ट स्क्रीन आता है उसको हम होम स्क्रीन बोलते हैं, सही है। तो आपने यहाँ पर मेंशन करना होता है, वो कोई भी हो सकता है। अगर आप स्प्लैश स्क्रीन करेंगे तो स्प्लैश स्क्रीन आएगा, लॉग इन करेंगे तो लॉग इन आएगा, सही है। तो यहाँ पर हमने वो फर्स्ट जो स्क्रीन जो आप चाहते हैं कि ऐप में शो हो तो हम यहाँ पे उसको मेंशन करते हैं। सो एंड देन हमारा फर्स्ट स्क्रीन ये है, ये हमारा फर्स्ट स्क्रीन है जिसका जस्ट छोटा सा हमने जस्ट एक सिंपल स्क्रीन है, वो भी हमारे पास क्या है, एक स्टेटलेस विजेट है, सही है। अब यहां से हमारी एक्चुअल यूआई का काम हमारा यहां से स्टार्ट होगा, सही है। अब इसमें हम एक विजेट यूज कर रहे हैं जिसको हम बोलते हैं स्केफोल्ड विजेट। एक्सक्यूज मी, स्केफोल्ड विजेट में हमारे पास जो प्रॉपर्टीज हैं वो क्या क्या है वो आपको मैं बता एक्सक्यूज मी, जी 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 कैन वी यूज स्केफोल्ड डायरेक्टली इन द होम इंस्टेड ऑफ होम स्क्रीन फंक्शन एंड देन वी डिक्लेयर इट हियर? एग्जैक्टली यूज कर सकते हैं, एग्जैक्टली यूज। ऑलराइट ऑलराइट, थैंक यू। बट एक्चुअली दैट्स नॉट द वे वी शुड यूज इट, वो एक प्रॉपर मेथड नहीं है। अगर आप यूज करना चाहें तो बिल्कुल एग्जैक्टली यूज कर सकते हैं, बट अक्सर जगहों पे हमारे ये होता है कि हमें स्केफोल्ड की जरूरत नहीं होती, सही है। तो लेट्स सपोज कहीं पे हमें स्केफोल्ड की जरूरत नहीं होती, बट हर टाइम यहाँ पर हमारे पास वो होम स्केफोल्ड से ही स्टार्ट होगा। सो लेट्स व्हाई आप यहाँ पे विजिट यूज करें, एंड देन विजिट यूज करने के बाद आप अंदर अगर आप स्केफोल्ड यूज करना चाहें तो आप स्केफोल्ड यूज कर सकते हैं, अगर आपको जरूरत नहीं है स्केफोल्ड की तो फिर आप स्केफोल्ड यूज ना करें, सही है। अब स्केफोल्ड की जो प्रॉपर्टीज है उसकी तरफ हम आते हैं। अब इसमें हमारे पास जो प्रॉपर्टीज है वो ऐप बार है, इसमें ऑलरेडी बिल्ट इन ऐप बार मौजूद होता है, सही, आपको अलग से बनाने की जरूरत नहीं होती, सही है। ये सारे जो विजेट्स हैं ये आपको फ्लटर प्रोवाइड करता है, एंड देन ऐप बार है, इसमें बॉडी का एरिया है, इसमें हमारे पास बॉटम शीट्स हैं अगर आपने यूज करना है, सही है, बॉटम शीट है, बॉटम नेविगेशन बार अगर आपने यूज करना हो तो इसमें ये सारे विजेट्स हमारे पास मौजूद है। सो दैट्स व्हाई अगर आपने जस्ट लेट्स सपोज अगर आपने कुछ इस टाइप का स्क्रीन बनाना है, ये लेट्स सपोज अगर आपने ये स्क्रीन बनाना है तो इसमें आपको क्या चाहिए, ऐप बार भी चाहिए, आपको ये बॉडी का एरिया भी चाहिए व्हाइट जो आपको नजर आ रहा है, आपको यहाँ पर फ्लोटिंग एक्शन बटन भी चाहिए। सो अगर आप ये स्क्रीन डिजाइन करना चाहें खुद से, ऐप बार खुद से बनाएं, बॉडी का एरिया खुद से बनाएं, फ्लोटिंग एक्शन बटन खुद से बनाएं, अब बिल्कुल कर सकते हैं, आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी है। बट अगर एक आपको जो एक ईज प्रोवाइड कर रहा है फ्लटर फ्रेमवर्क स्केफोल्ड विजेट में, तो आप व्हाई नॉट कि आप उसको यूज करें, सही है। सो दैट्स व्हाई स्केफोल्ड हम यूज करते हैं इसके लिए। जो आपका जो मेन स्क्रीन का जो विजेट है ना, वो मोस्टली हम मोस्ट ऑफ द केसेस में हम स्केफोल्ड को यूज करते हैं, सही है। अगर कहीं पे आपको स्केफोल्ड की जरूरत नहीं है तो आप स्केफोल्ड बिल्कुल यूज ना करें, आप जस्ट दूसरे विजेट्स भी यूज कर सकते हैं डायरेक्टली। सो ये हमारे पास स्केफोल्ड है। सो राइट नाउ ये मैं हटा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमने अब यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हमने यूज करना है ऐप बार, ऐप बार का जो विजेट है फर्स्ट ऑफ ऑल हमने वो यूज करना है। सो ओके, सो ऐप बार आपके पास ऑलरेडी फ्लटर आपको ऐप बार का विजेट भी प्रोवाइड करता है, सही है। ऐप बार मैंने लिख के इसको मैं सेव करता हूँ तो ये हार्ट रीलोड हो जाएगा। अब यहाँ पर देखें मुझे ऐप बार ऊपर शो हो रहा है, सही है। अब ऐप बार के अंदर भी आपके पास बहुत सारे और विजेट्स मौजूद और प्रॉपर्टीज हैं। अब ऐप बार के अंदर आपके पास कौन कौन से प्रॉपर्टीज हैं उसको हम एक नजर देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास है टाइटल, सही है। टाइटल अब आपके पास टाइटल प्रॉपर्टी क्या लेती है आपसे, एक विजेट लेती है, मतलब ये जो जो आर्गुमेंट ये लेगा वो विजेट है, सही है। तो टाइटल में हम यहाँ पर जस्ट टेक्स्ट नहीं दे सकते, अगर आप चाहते हैं कि ना यहाँ पर टेक्स्ट दे दूं तो यहाँ पर टेक्स्ट नहीं चलेगा, वहां पर एक विजेट चलेगा। अब विजेट हमारे पास क्या है, विजेट आपको मैंने समझा दिया है, सही है। विजेट एक जनरल क्लास है, सही है, इसमें सब सारे विजेट्स आते हैं। फिर हमारे पास डिफरेंट टाइप ऑफ विजेट्स हैं, उसमें टेक्स्ट विजेट अलग है, ऐप बार अलग है, ये सारे विजेट्स हैं, सही है। सो यहाँ पर हम डायरेक्टली टेक्स्ट यूज नहीं करेंगे, बल्कि यहाँ पर एक टेक्स्ट का विजेट यूज करेंगे। अगर आपने कहीं पे टेक्स्ट शो करना है तो उसके लिए हम टेक्स्ट का विजेट यूज करते हैं। सो दिस इज टेक्स्ट, इसको मैं कर लेता हूँ काउंटर ऐप, इसको मैं सेव करता हूँ।
अब ये देखें, ये क्या होता है, ये हार्ट रीलोड हो रहा है यहां पर। ये देखें काउंटर ऐप, सही है। अब ये यहां पर हमारे पास, अगर आप एंड्रॉइड स्टूडियो यूज कर रहे हैं या अगर आप जो है ना वीएस कोड यूज कर रहे हैं, तो उसमें आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। पहले ये था कि अगर आप यहाँ पे ऐप में कोई चेंज करते हैं, आपको दोबारा से बिल्ड जनरेट करने की जरूरत होती थी, सही है। बट राइट नाउ हार्ट रीलोड एंड हार्ट रीस्टार्ट की वजह से आपको दोबारा से बिल्ड जनरेट करने की जरूरत नहीं है। जब वो दोबारा से बिल्ड जनरेट करते हैं, उसमें काफी टाइम लगता है। अगर आपका सिस्टम ज्यादा अच्छा नहीं है तो आपको 5-10 मिनट भी लग सकते हैं बिल्ड जनरेट करने में। तो आप एक एक लाइन चेंज करके फिर 5-10 मिनट बैठे रहेंगे। सो दैट्स व्हाई दे आर प्रोवाइडिंग दीज टू फीचर्स, हार्ट रीस्टार्ट एंड दिस वन इज हार्ट रीलोड। सही है। लेट्स सपोज यहाँ पे आपको चेंज कर दें, इसको आप बटन दबा दें, इसको प्रेस कर दें, ये हार्ट रीस्टार्ट रीलोड हो जाता है। तो आपने जो यहाँ पर चेंज किया है वो यहाँ पर आ जाता है। अब कौन सा चेंज यहाँ पर आएगा हार्ट रीलोड के प्रेस करने पे, जब आप बिल के अंदर जितने भी चेंजेस करेंगे ना, आप ये प्रेस करेंगे तो आपका वो चेंज यहाँ पे दिखेगा आपको, सही है। आप बिल्ड से बाहर कोई चेंज करेंगे ना, बिल्ड से बाहर यहाँ पे आपने कोई वेरिएबल था उसको आपने चेंज किया है, तो उसके लिए फिर आपको हार्ड रीलोड करना पड़ेगा, सही है। वो दोबारा से आपके एप्लीकेशन को रीरन कर लेता है, सही है। वो बिल्कुल स्टार्ट से बिल्ड जनरेट नहीं करता, बट आपके एप्लीकेशन को रीरन कर लेता है, सही है। और एंड्रॉइड स्टूडियो में जैसे ही आप कंट्रोल एस दबाते हैं तो ऑटोमेटिकली हार्ड रीलोड हो जाता है, सही। हमने ऐप बार कर लिया है, यहाँ पर हमारे पास अभी ऐप बार आ गया है। अब हमारे पास जो नेक्स्ट स्टेप है, अच्छा अब ऐप बार है, ऐप बार के विजिट को हम एक नजर देखते हैं यहाँ पर। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन भी कभी बताना मकसद है कि आप डॉक्यूमेंटेशन से आप लोग आदि हो जाए, कि आप लोगों ने डॉक्यूमेंटेशन कहाँ से देखनी है। अगर आप कहीं पे फंस जाते हैं, आप जस्ट लिख दें ऐप बार फ्लटर, आपको जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है वो आ जाएगी। ये देखें, ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है, api.flutter.dev। यहाँ पर आपको मैं थोड़ा सा डिटेल में इसकी डिटेल्स बता दूं, आपके ऐप बार के अंदर हमारे पास कौन कौन से प्रॉपर्टीज अवेलेबल हैं। ये अभी हमने क्या यूज किया, टाइटल। इसमें आपके पास लीडिंग का ऑप्शन भी है, अगर आपने देखा वो बैक का बटन होता है, बैक का बटन वो अक्सर लीडिंग एरिया में आता है ऐप बार पे, तो आप लीडिंग एरिया में बैक का बटन भी डाल सकते हैं, सही है। आपके पास फिर यहाँ पे एक्शन के बटन है, अगर आपने फेसबुक में टॉप पे देखा हो, वो आपके पास जो हाँ वो फ्रेंड्स जो होते हैं वहां पे आपको नोटिफिकेशन का जो आइकन है वो है, तो वो सारे एक्शन एरिया में आता है। तो ये सारे आपके पास ये एक्शन एरिया है, तो उसको कस्टम बनाने की जरूरत नहीं है, आपके पास ऑलरेडी ये प्रोवाइड करते हैं, सही है। इसमें एक और है फ्लेक्सिबल स्पेस का, फिर बॉटम शीट का, तो राइट नाउ इन दोनों को छोड़ दें, बट ये आपके जो मेन है वो आपको यहाँ से आप इसको यूज कर सकते हैं, सही है। जस्ट प्रैक्टिस के लिए हम देखते हैं इसको, जो लीडिंग एरिया है उसमें हम क्या करें, उसको उसमें हम एक आइकन डाल देते हैं, सही है। आइकन एंड आइकॉन्स डॉट बैक बैक स्पेस एरो बैक, सेव। ये देखिए आपके पास वो बैक का बटन आ गया है लीडिंग एरिया में, सही है। अगर आप यहाँ पे जो एक्शन के आइटम्स डालेंगे तो एक्शन आपके पास यहाँ पे आएंगे, सही है। तो ज्यादा उसमें डिटेल में नहीं जाते हैं, जस्ट ये बेसिक आपको समझाना था कि ये बेसिकली किस तरह काम करता है। ऐप बार हमने थोड़ा देख लिया है, अभी हम आते हैं बॉडी एरिया में, सही है। अब बॉडी एरिया में हम क्या देंगे, अच्छा अब ये जो आपको व्हाइट नजर आ रहा है ये आपका बॉडी एरिया है, सही। अगर आपने यहाँ पे कुछ डिस्प्ले करना है, विजिट्स बनाने हैं, आपने यूआई बनाना है, तो वो सारा आपके पास इस एरिया में आएगा, सही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं स्टार्ट करता हूँ कंटेनर से, कंटेनर विजिट को थोड़ा देखते हैं, सही है। कंटेनर विजिट जो आपके पास है, ये हमारे पास एक जस्ट एक कंटेनर होता है जिसमें हम मुख्तलिफ विजिट्स डाल सकते हैं। अब कंटेनर हमारा बहुत ज्यादा यूजफुल विजिट है, कंटेनर विजिट हम बहुत सारे जगहों में यूज करेंगे अपना यूआई डिजाइन करने के लिए। जस्ट फॉर नाउ मैं क्या करता हूँ, इसको मैं कलर दे देता हूँ, कलर कलर्स डॉट रेड। अब ये कंटेनर पूरा एरिया ले रहा है, जो पूरा जो व्हाइट एरिया था ना, पूरा बॉडी का एरिया वो ले रहा है। इसको हम स्पेसिफिक साइज भी दे सकते हैं, हाइट एंड विड्थ देते हैं इसको,
इसको हम हाइट देते हैं लेट सपोज 50 एंड विड्थ भी देते हैं इसको 50. इसको मैंने हाइट एंड विड्थ दे दिया है तो हाँ जी हमारे पास एक जस्ट बिल्कुल साइड पे आ रहा है. हम अब चाहते हैं कि ये इस विजेट को अपने सेंटर पे लाना है, यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में लाना है, तो उसके लिए भी हमारे पास विजेट मौजूद है. इसको आप क्या करें, इसको कट करके सेंटर का विजेट है हमारे पास. अगर आपने कोई विजेट सेंटर सेंटर में डालना है तो आप सेंटर विजेट यूज कर सकते हैं, ये उसके अंदर डाल दें आप. मैंने उसके अंदर डाल दिया, सेव कर दिया, ये देखें बिल्कुल सेंटर में आ गया है. सो दिस इज हाउ इट वर्क्स, सही है. अच्छा यहाँ से अगर आप देखें मैंने कट कॉपी मतलब यहाँ से मैंने कट किया है फिर वहां पे मैंने दोबारा से पेस्ट किया है. जी जी 50 इज पिक्सल और DPI और व्हाट इज द यूनिट ऑफ 50? ये हमारे पास एक्चुअली पिक्सल है. Flutter actually right now pixels use करते हैं, DPI right now वो use नहीं करते हैं, SP और वो चीजें right now इसमें support नहीं है, and this is one of the missing feature Flutter में. So what we do in case of percentage, if you want 100% and percentage 70% area? इसमें percentage हमारे पास possible है, media queries है ना इसमें, media queries आप use कर सकते हैं, media query dot of context dot size and dot width. तो ये आपके पास पूरा साइज आ गया. अगर आपको 50% चाहिए तो डिवाइड बाय 2 कर दें. ऑलराइट थैंक यू. अभी कोई सारे यूज कर सकते हैं. थैंक यू. सही है. उसके लिए फिर हम ये परसेंटेज की चीजें हैं इसको इंशाल्लाह आगे जाके डिस्कस करेंगे, बट राइट नाउ जस्ट वो बेसिक समझा रहा हूँ यहाँ पर. सो जो रिस्पॉन्सिव UI है या जो एडॉप्टिव UI है उस पर भी इंशाल्लाह हम एक सेशन करेंगे कि उसको कौन कौन से पॉसिबिलिटीज हैं इसमें, बट मोस्टली हम यहाँ पे मीडिया क्वेरीज ही यूज करते हैं. सो अगर आपको इसकी समझ नहीं है कोई बात नहीं है. सही है, आ गई है. अच्छा अब यहाँ पर मैंने क्या किया था, अभी इसको मैंने कट किया है फिर मैंने वहां पे दोबारा से पेस्ट किया है, तो ये एक लेंथी प्रोसेस है. हम यहाँ से कट करेंगे अभी क्योंकि यहाँ पे आपका जो विजिट है ये छोटा सा है, 4 lines में है, बहुत सारे विजिट होंगे उसके, वो 100 lines में एक विजिट होगा. फिर आप उसको टॉप से सेलेक्ट करेंगे, एंड तक जाएंगे, फिर दोबारा से उसको कट करेंगे वहां से, फिर दोबारा दूसरे विजिट के अंदर जाके पेस्ट करेंगे. सही है, तो ये एक लेंथी प्रोसेस है. इसके लिए शॉर्टकट हमारे पास यूज होता है Alt Enter दबा के, आपके पास ये आता है रैप विद विजिट, रैप विद सेंटर, रैप विद कॉलम. सही है, इसको रैप विद सेंटर करें तो आपको ऑटोमेटिकली उसको ऑटोमेटिकली वो प्रोसेस ऑटोमेटिकली खुद कर देता है. सही है, मैक पे एंड्रॉइड स्टूडियो में Alt Enter से होता है, बट आप इसको सर्च कर लेना, इसको शॉर्टकट ऑप्शंस बोलते हैं. अगर आपने VS Code में भी सारे फीचर्स अवेलेबल हैं, अब VS Code के शॉर्टकट्स में जाएंगे ना, शॉर्टकट सर्च करना है आपको बहुत सारे शॉर्टकट्स मिल जाएंगे. ये सारे जितने मैं अभी यहाँ पर आपको दिखाऊंगा ना ये सारे अवेलेबल हैं, उसमें सारे शॉर्टकट्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, उसको आप यूज कर सकते हैं. सो इसको हमने सेंटर कर दिया है. सही है. अच्छा अभी थोड़ा सा इसको हम मॉडिफाई करते हैं. लेट सपोज जो कंटेनर था ना इसका साइज थोड़ा सा ज्यादा कर दूं कि ये जरा विजिबल हो फिर. अच्छा सही है. अब आप चाहते हैं कि आपको कैसे ऐसा विजिट चाहिए इसके राउंडेड कॉर्नर्स हो. सही है, तो इसके कॉर्नर भी इसमें हमारे पास एक प्रॉपर्टी है डेकोरेशन की, इसको आप प्रॉपरली डेकोरेट कर सकते हैं. अब हमारे पास कंटेनर है तो कंटेनर कौन सी प्रॉपर्टी लेगा, इसकी डेकोरेशन की टाइप कौन सी है, ये लेगा बॉक्स डेकोरेशन. अच्छा ये भी डेकोरेशन ले रहा है. सही है, लेकिन इसको हम देते हैं बॉक्स डेकोरेशन. सही है, अब बॉक्स डेकोरेशन के अंदर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, बट राइट नाउ इसमें यहाँ पर एक इशू आपको नजर आएगा. इसको मैं सेव करता हूँ तो यहाँ पर आपको एक एरर आएगा. yes. सही है, और ये एरर की वजह ये है कि अगर आप बॉक्स डेकोरेशन भी यूज करते हैं और यहाँ पर ये कलर भी यूज करते हैं तो ये फिर कॉन्फ्लिक्ट आता है उसमें. सही है, आप अगर बॉक्स डेकोरेशन यूज करेंगे तो फिर ये कलर यहाँ पर यूज नहीं करेंगे, ये बॉक्स डेकोरेशन के अंदर हमारे पास कलर की प्रॉपर्टी है फिर आप उसमें यूज करेंगे. सही है, तो ये एक छोटा सा इशू आता है इसमें, तो ये समझाना था आपको. अगर आपने कॉर्नर राउंड करने हैं तो इसको हम कर देते हैं बॉर्डर रेडियस, तो अब इसको बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं, बॉर्डर रेडियस डॉट सर्कुलर एंड इसको आप यहाँ पे रेडियस दे दें, इसको मैं रेडियस देता हूँ 20. इसके कॉर्नर बिल्कुल राउंड हो गए हैं. सही है, कॉर्नर राउंड हो गए हैं. इसके अलावा जो है ना इसमें और भी प्रॉपर्टीज अवेलेबल हैं, बॉक्स शेडो है इसके असल, हाँ इसमें कुछ और भी प्रॉपर्टीज हैं, ये तो मैंने बॉर्डर रेडियस दे दिया इसको, कर सकते हैं उसको.
करते हैं उसको यहाँ पर इस लेट्स सपोज आपने उसको अगर इसका कंप्लीटली शेप चेंज करना है, सही है ना, बॉक्स शेप डॉट सर्कल, अगर आप चाहते हैं इसको सर्कल में कर दूं ये ऑटोमेटिकली सर्कल में आ जाएगा, सही है। तो जो आपके पास जो कंटेनर का जो विजेट है ना, ये बहुत बहुत ज्यादा यूजफुल विजेट है, इसको आप मल्टीपल जगहों पे मुख्तलिफ पर्पजेस के लिए यूज कर सकते हैं, सही है। अब जो आपको यहां पर वो फ्लोटिंग एक्शन बटन नजर आ रहा था ना, ये प्लस वाला, ये प्लस बटन जो है, तो ये आप एग्जैक्टली इसको यूज करके अपना कस्टम बटन भी बना सकते हैं, सही है। बट ये ऑलरेडी फ्लटर प्रोवाइड करता है तो उसको कस्टम बनाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको कहीं पे जरूरत आती है इस तरह कुछ बनाने की तो आप बना सकते हैं इसमें। सो फ्लटर इज वेरी फ्लेक्सिबल इन दैट टर्म। अच्छा, इसका हमने शेप भी कर दिया है। अब इसका जो है ना बॉर्डर है, एक हमारे पास बॉर्डर रेडियस था, एक हमारे पास बॉर्डर है इसका, सही है। बॉर्डर में आप इसका पूरा बॉर्डर दे सकते हैं, बॉर्डर डॉट ऑल, ऑल साइड बॉर्डर्स हैं। अब इसमें अब बॉर्डर डॉट ऑल में आपके पास कौन कौन सी प्रॉपर्टीज अवेलेबल है, कलर है, इसका विड्थ है, इसका स्टाइल है, सही है। लेट्स सपोज को मैं कर देता हूँ कलर, कलर को मैं कर देता हूँ कलर्स डॉट ग्रीन, सॉरी। अच्छा, आपको ये कलर्स भी आपको जो मोस्टली फ्रीक्वेंटली यूज कलर्स हैं ये फ्लटर आपको प्रोवाइड करता है ऑलरेडी, वो डायरेक्टली कोड डालने की जरूरत नहीं है, आप जस्ट कलर्स डॉट लगा दे तो आपके बहुत सारे कलर्स आ जाते हैं, मोस्टली अवेलेबल होता है। अगर आपको कस्टम चाहिए तो आप इसमें कस्टम कलर्स भी डाल सकते हैं। हाँ, इसको मैंने बॉर्डर दे दिया है, बट इसका बॉर्डर अभी नजर आ रहा है, बट वो उसका साइज बहुत कम है तो उस वजह से हमें नजर नहीं आ रहा। तो उसका जो साइज है, सॉरी विड्थ, इसको मैं कर देता हूँ 4, भी नजर आ रहा है, इतने इसको ज्यादा कर लेते हैं, 10 कर लेते हैं, सही है। अभी आपको बिल्कुल वो इसका बॉर्डर नजर आ रहा है, सही है। एंड देन इसका आप क्या कर सकते हैं, इसका शेप, सॉरी इसका जो टाइप है स्टाइल है बॉर्डर का, इसका टाइप क्या है, बॉर्डर स्टाइल, बॉर्डर स्टाइल डॉट सॉलिड है इसमें, इसमें नन है, वैल्यूज भी आप इसमें दे सकते हैं, सही है। बट एनी हाउ उसको ज्यादा हम यूज नहीं करते हैं, बट मोस्टली जो यूज होता है वो बॉर्डर स्टाइल डॉट सॉलिड ही है, सही है। बहुत सारे और भी फ्लेक्सिबिलिटी है इसमें चेंज करने की, बट उसकी तरफ हम नहीं जाते हैं, हम वापस ये सारा कुछ रिमूव कर देते हैं। सो ये जस्ट एक ओवर व्यू था बॉर्डर उसका कंटेनर का, सही है। इसके अलावा आप इसमें जो है ना बॉक्स शेडो भी दे सकते हैं। बॉक्स शेडो आपके पास क्या होता है, अच्छा तो लेट्स सपोज को मैं बॉक्स शेडो देता हूँ, इसको कलर देते हैं, कलर इसको कर देते हैं, लेट्स सपोज कलर्स डॉट ग्रीन, एंड फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये बॉर्डर रिमूव कर दूँ, सही है। बॉर्डर की राइट नाउ जस्ट वो दिखा रहा था आपको किस तरह कर सकते हैं उसको, उसको बाद में रिमूव कर लेते हैं, सही है। यहाँ पर मैंने बॉक्स शेडो दे दिया है, इसको मैं रेडियस देता हूँ, ब्लर रेडियस का कर देते हैं 10, एंड स्प्रेड रेडियस करते हैं 10, ये देखें। अक्सर आपको एक 3D टाइप का शेप चाहिए होता है, 3D टाइप का शेप, तो 3D टाइप का शेप किस तरह बनता है उसको हम असल में वही सेम विजेट होता है, उसको हम थोड़ा सा बॉर्डर जो शेडो है बॉक्स शेडो दे देते हैं तो वो हमें 3D टाइप लगता है। अब ये देखें, ये विजेट इसका मैं स्प्रेड रेडियस थोड़ा सा कम कर दूँ, इसको मैं लेट सपोज 3 कर दूँ, अब ये देखें ये 3D टाइप लग रहा है, सही है ना। तो 3D टाइप विजेट बनाने के लिए जो है ना आप इसको बॉक्स शेडो दे सकते हैं, सही है। अच्छा, अब आपने कोई इस तरह वो बनाना था, अगर आप लोग देख रहे हैं इसको, मैं कलर इसका अगर मैं येलो कर दूं, कलर येलो कर दूं, इसका बॉर्डर रेडियस थोड़ा ज्यादा कर दूं, तो ये आपको बिल्कुल वो सन टाइप नजर आ रहा है, सही है। इसका कलर जो है थोड़ा सा कलर में ये रेड, चलो रेड सही है, रेड ही है। एंड अगर आप इसके अंदर कुछ लिखना चाहें, अगर आप ये तो हमारे पास इसकी जो वो डेकोरेशन की प्रॉपर्टीज थी उसको हमने थोड़ा सा देखा है, सही है। इसके अंदर हमारे पास चाइल्ड की प्रॉपर्टी है, चाइल्ड में आप कुछ भी दे सकते हैं, चाइल्ड में यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल मैं टेक्स्ट विजेट यूज करता हूँ, सो हेलो, ये इसको आप
सही है, वो आपके पास वो टेक्स्ट विजिट भी नजर आ रहा है बट वो बिल्कुल साइड पे जा रहा है। अब उसको सेंटर करने के लिए क्या कर सकते हैं, उसको सेंटर में रैप करना है, वो बिल्कुल सेंटर में आ गया है। सो दिस इज हाउ इट्स गोना वर्क, सही है। आई होप सो कि जो हमारे पास जो कंटेनर का जो विजिट है वो क्लियर है अनटिल नाउ, सही है। इसके बाद हमारे पास एक और विजिट है, इसको इसका जो शेप है वो भी मैं चेंज कर, ये मैं डेकोरेशन यहाँ से हटा देता हूँ, सही है। बॉक्स ये भी हटा देता हूँ, बॉक्स शेप भी हटा देता हूँ, सही है। सही, अच्छा, इसके बाद हमारे पास एक और विजिट है, उसको हम करते हैं, अगर आपके पास मल्टीपल विजिट है स्क्रीन पे, सही है, उसको आपने लेट्स सपोज अलाइन करना होगा ना, लेआउट विजिट्स उसको हम बोलते हैं। तो लेआउट विजिट्स में हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शन है, एक हमारे पास है रो एंड दूसरा है कॉलम। अगर आपने वर्टिकली चीजों को अलाइन करना है तो उसके लिए हम कॉलम यूज करते हैं, सही है। अगर आपने हॉरिजॉन्टली अलाइन करना है तो फिर हम रो यूज करते हैं, सही है। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे करते हैं, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, मैं कॉलम का विजिट यूज करता हूँ। मैं दिन में इतने सारे कम से कम 100 यूज करता हूँ, सही है, बिल्कुल एग्जैक्टली। सो मैं, अच्छा, कंट्रोल जी कर रहा हूँ, दिस इज ऑल अबाउट प्रैक्टिस, अगर जितना प्रैक्टिस करेंगे तो आप फिर नहीं भूलेंगे, सही है। हाँ, यहाँ पर मैंने कॉलम यूज किया है, सही है। अब कॉलम में हमारे पास क्या होता है, कॉलम में हमारे पास एक विजिट नहीं होता, उसमें मल्टीपल विजिट आते हैं। अब अगर हमने अलाइन करना है तो मल्टीपल विजिट्स होंगे ना उसके अंदर, सही है। तो ये हमारे पास एक अरे ऑफ विजिट्स लेगा, ये हमारे पास एक अरे ऑफ विजिट्स, यहाँ पर हमने विजिट्स की लिस्ट देनी है, सही है। तो मैंने एक विजिट डाल दिया है, सही है। मैं इसमें दूसरा विजिट डालता हूँ, इसका कलर रेड था, इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ, सही है। अब ये देखिए मेरे पास दो विजिट्स आ रहे हैं, वो बिल्कुल अब वर्टिकली अलाइंड है, सही है। अगर आपने इसको हॉरिजॉन्टली अलाइन करना है, हॉरिजॉन्टली, तो इसको आप रो कर दें, सही है। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल हम कॉलम को थोड़ा डिस्कस करते हैं, फिर अब आते हैं रो की तरफ। ये हमारे पास अब कॉलम है, इसमें इसको मैं एक बार और पेस्ट कर लेता हूँ, इसको कर लेता है, ब्लू कर देते हैं, आरजीबी हो गया, रेड ग्रीन ब्लू। अच्छा, अब ये हमारे पास जो है ना, ये इसके अंदर तीन विजिट्स हैं, सही है, तीन कॉलम्स हैं, सॉरी, कॉलम के अंदर हमारे पास तीन कंटेनर्स हैं। अब इसकी अलाइनमेंट करनी है हमने, सही है। अब हमारे पास कॉलम में एंड रो में दो प्रॉपर्टीज हैं, एक को हम बोलते हैं क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट, दूसरा हमारे पास है मेन एक्सिस अलाइनमेंट, मेन एक्सिस अलाइनमेंट, सही है। अब यहां पर आप लोगों को समझने की जरूरत है कि आपका क्रॉस एक्सिस कौन सा होगा और आपका मेन एक्सिस कौन सा होगा। अब जब कॉलम है, कॉलम हमारे पास वर्टिकल होता है, तो ये जो वर्टिकल एक्सिस है ये क्या होगा उसके लिए, कॉलम का ये मेन एक्सिस होगा, कॉलम का ये जो वर्टिकल एक्सिस है ना, ये कॉलम का मेन एक्सिस होगा और ये उसका क्रॉस एक्सिस है, क्लियर है, क्लियर नहीं है। एक्सिस जानते हैं, एक्सिस एक्सिस क्या होता है, आप दो लाइन ड्रॉ करते हैं रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स में, सही है, याद है वो रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स में जो दो वो ड्रॉ करते हैं, तो वो हमारे पास, चलिए आपको मैं यहां पर थोड़ा सा समझा दूं वर्ड में। तो जो कॉलम का मेन एक्सिस है वो वर्टिकल एक्सिस जो है ना, वो कॉलम का मेन एक्सिस है, और हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो है उसका क्रॉस एक्सिस है, समझाते हैं, एक मिनट सबर करें। आप यहां पे देखें, ये मेरे पास एक कॉलम है, लेट्स सपोज, सही है, ये एक एक्सिस है, ये दूसरा एक्सिस है, इंसर्ट अगेन, ये दूसरा एक्सिस है, सही है।
बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है उसके लिए, सॉरी। सो ये जो एक्सिस है, ये जो डायरेक्शन है, ये कॉलम का क्रॉस एक्सिस है, सही है, और ये कॉलम का मेन एक्सिस है, सही है। अब इसको लेट सपोज मैं अगर रो बना दूं, ये हमारा हमारे पास रो है ना, ये रो है ना, वो हॉरिजॉन्टल है, सही है। अब ये जो है, ये वर्ड वर्ड ये एक्सिस जो है, ये रो के लिए मेन एक्सिस है और कॉलम के लिए ये मेन एक्सिस है। अभी आगे समझ, तो इसका जस्ट ये समझना है कि इसका मेन एक्सिस, कॉलम का मेन एक्सिस हमारे पास वर्टिकल होता है और रो का मेन एक्सिस हमारे पास हॉरिजॉन्टल होता है, और क्रॉस एक्सिस के लिए, क्रॉस एक्सिस जो कॉलम है उसका क्रॉस एक्सिस हॉरिजॉन्टल होता है और रो का वर्टिकल एक्सिस का क्रॉस एक्सिस होता है, सही है। जस्ट ये चीज समझने की जरूरत है, होप सो केस क्लियर। प्रैक्टिस करेंगे, खैर अगर कोई कंफ्यूजन है तो फिर आपको दोबारा से हो जाएगी। अब कॉलम है, अब ये इन दो प्रॉपर्टीज को यूज करके मोस्टली इसको हमने बहुत ज्यादा यूज करना है, सही। आप जितना भी यूआई बनाते हैं, दो प्रॉपर्टीज को यूज करके आप अपना यूआई जो है ना स्क्रीन पे एडजस्ट करते हैं, कौन सा जो है ना, आप इनकी जो स्पेसिंग है उसको भी आप डायनेमिकली चेंज कर सकते हैं, सही। सो लेट्स सपोज अगर आप चाहते हैं कि, पहले मैं बताता हूँ आपको, फर्स्ट ऑफ ऑल हम मेन एक्सेस करते हैं, मेन एक्सेस अलाइनमेंट। अब ये जो तीन विजिट्स हैं, ये जो चिल्ड्रन है, ये मेन एक्सेस पे किस तरह अलाइन होंगे, सही है। अब ये देखें, मेन एक्सिस अलाइनमेंट डॉट सेंटर, मतलब क्या है कि ये मेन एक्सिस पे बिल्कुल सेंटर में अलाइन होंगे, सेंटर में। अगर आप चाहते हैं कि ये टॉप पे हो, सॉरी स्टार्ट में अलाइन हो गए, आप चाहते हैं कि बिल्कुल बॉटम में अलाइन हो जाए, तो ये बॉटम में आएंगे, सही है। अच्छा, अब इसमें हमारे पास एक और ऑप्शन भी है, स्पेस बिटवीन स्क्रीन भी, जितनी स्क्रीन पे जितने भी स्पेस अवेलेबल है ना, ये इन तीन विजिट्स के अंदर डिवाइड कर दें, स्पेस बिटवीन से, ये देखें स्क्रीन पे जितना स्पेस था ना, वो इन तीनों विजिट्स के अंदर डिवाइड हो गया इक्वली, सही है। इसमें हमारे पास एक और ऑप्शन है स्पेस अराउंड का। स्पेस अराउंड क्या होता है, स्पेस बिटवीन का मतलब ये कि जितना स्पेस है इन तीनों के अंदर डिवाइड कर दो, स्पेस अराउंड का मतलब ये कि टॉप पे भी उतना स्पेस दे दो, बॉटम पे भी उतना स्पेस दे दो। अब ये देखें, जो जितना स्पेस था ना, वो टॉप बॉटम और इनके दरमियान डिवाइड हो गया है, सही है। सो ये हमारे पास कुछ ऑप्शन इसमें अवेलेबल है, सही है। अब क्रॉस एक्सिस में, अब ये कहां पर अलाइन है, क्रॉस एक्सिस में ये बिल्कुल सेंटर में है राइट नाउ। इसको मैं जस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल सेंटर कर देता हूं, तो ये वर्टिकल एक्सिस में सेंटर में आ गया। अब क्रॉस एक्सिस में भी ये सेंटर में है, सही है, सही है। अब इसको साइड पे भी ला सकते हैं, क्रॉस एक्सिस में इसको साइड पर भी अलाइन कर सकते हैं, सही है। बट राइट नाउ ये साइड पे नहीं होगी, उसकी एक वजह है, वो फिर आपको मैं, जब हम ये एक एप्लीकेशन है वो बनाएंगे, छोटा सा एप्लीकेशन वो बनाएंगे, आपको उसकी समझ आ जाएगी, क्लियर। सो आई होप इट्स क्लियर। अब हम रो पे आते हैं, रो में इसको मैंने रो कर दिया, सही है। अच्छा, अभी ये रो में हमारे पास बिल्कुल सेंटर में अलाइन है, सही है। इसको, इसका भी सेम वही है, स्पेस बिटवीन, स्पेस अराउंड, सही है ना। स्पेस अराउंड करते हैं तो मतलब इसका स्पेस, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस में जो स्पेस था, ये इनके दरमियान डिवाइड हो गया है, सही है। जब भी आपने जो है ना वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल यूआई बनाना होता है, रेस्पॉन्सिव यूआई, मतलब आपका स्क्रीन साइज चेंज हो, तो आपका जो यूआई है, स्पेसिंग स्पेशली, आपका यूआई ओवरफ्लो ना हो, स्पेसिंग का इशू ना हो, जो स्पेसिंग है वो ऑटोमेटिकली डिवाइड हो जाए, तो उसके लिए फिर हम ये मेन एक्सिस अलाइनमेंट और क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट को हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं, सही है। अगर आपने इसको स्टार्ट में करना है बिल्कुल लेफ्ट साइड पे, तो बिल्कुल स्टार्ट में आ जाएगा, तो ये लेफ्ट अलाइन हो गया है अभी, सही है। सो दिस इज हाउ इट वर्क्स। आई होप सो कि रो एंड कॉलम क्लियर है। अगर रो एंड कॉलम क्लियर है तो अभी हम आते हैं वापस अपने एप्लीकेशन की तरफ। अच्छा, इसमें ये तो हमने बॉडी का एरिया था, इसको हमने थोड़ा डिस्कस किया है, सही है। बॉडी के एरिया में थोड़ा सा काम किया है। अब यहाँ पर हमारे पास स्केफोल्ड के अंदर एक और प्रॉपर्टी है फ्लोटिंग एक्शन बटन की, सही है। इसको मैं फ्लोटिंग एक्शन बटन दे देता हूँ, फ्लोटिंग एक्शन बटन। अब ये देखें, आपके पास यहाँ पे एक बटन नजर आ रहा है, ये हमारे पास फ्लोटिंग एक्शन बटन है। इसका ये बाय डिफॉल्ट जो है ना एजुकेशन इसकी ये है, सही। शेप चेंज होती है लेकिन इतना ज्यादा कस्टमाइजेबल नहीं है। इसका अपना एक स्पेसिफिक पर्पज है, उसके लिए यूज करते हैं। अगर आपने अपना स्पेसिफिक अपना बटन बनाना है प्रॉपर, तो वो उसके लिए हमारे पास और विजेट्स हैं, उसको यूज करते हैं बटन्स के लिए, सही है।
इसका मैं एक मिनट चाइल्ड एंड चाइल्ड में इसको कर देते हैं टेक्स्ट, सॉरी टेक्स्ट में इसको हम आइकन डाल देते हैं इसके अंदर, क्योंकि हमारे पास वहाँ पे जो आइकन है इसमें मैंने एड का आइकन डाल दिया है, सही है। अब ये कह रहा है कि इसमें ऑन प्रेस का फंक्शन नहीं है, सही। अब बटन पे प्रेस कर देंगे उसमें कॉल बैक है ऑन प्रेस का, तो वो कॉल बैक कॉल होता है, सही है। ओके ऑन प्रेस है तो ऑन प्रेस हम यूज कर सकते हैं। यहां पर हमारे पास लेट सपोज मैं यहां पे डाल देता हूं फ्रंट बटन प्रेस, सो मैं जब इस बटन पे प्रेस करूंगा तो आपको यहां पर नजर आएगा कि बटन प्रेस, क्लियर है, सही है। सो ये कुछ हमारे पास ये थोड़े बेसिक वो था फ्लोटिंग एक्शन बटन के बारे में। So this is how floating action button works. So this is a bit little bit about floating action button. सही है। आप floating action button का जो location है वो भी आप change कर सकते हैं। एक मिनट, वो अब मुझे exactly याद नहीं है, but इसका location है वो आप change कर सकते हैं। Disable elevation highlight नहीं, चलिए अभी वो मेरे सामने नहीं आ रहा, वो डॉक्यूमेंटेशन से देख के उसको हम कर सकते हैं। डिफॉल्ट लोकेशन है क्या है, चलिए इसका एक लोकेशन है वो आप, मतलब इसका जो लोकेशन है वो आप चेंज कर सकते हैं, सेंटर में भी ला सकते हैं इसको, किसी भी पोजीशन पे आप डाल सकते हैं, सही है। और फ्लोटिंग एक्शन बटन को यहाँ पर मतलब जस्ट आप स्केफल स्केफल के अलावा भी यूज कर सकते हैं, सही है, बट स्केफल में इसका एक खास लोकेशन है, इसको आप इस तरह यूज करें। ये हमारा जस्ट कुछ थोड़ा बेसिक यूआई के बारे में था, सही है। अब यहाँ पर मैंने एक रो यूज किया है, सही है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एक और विजेट्स हैं कुछ थोड़े से, उन विजेट्स को भी हम यूज कर सकते हैं। अच्छा, बटन्स अभी तक हमने यूज नहीं किए बटन्स को, तो बटन जब काम आएगा तो वहां पर हम यूज कर लेंगे उसको, सही है। राइट नाउ जस्ट आपको वो बेसिक यूआई का वो प्रोसेस समझाना था, वो आई थिंक आई होप सो कि आप सबको क्लियर हो गया है। अब हम आते हैं एक्चुअल एप्लीकेशन की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने अपना फर्स्ट एप्लीकेशन बनाना है, अब हम आएंगे ये एप्लीकेशन दोबारा से बनाएंगे, सही है। ये जो जितना काउंटर एप्लीकेशन था इसको हम स्टार्ट से एंड तक बनाएंगे। कुछ कहना है आप लोगों ने? तो सही है ना, आप ना डालें इसमें फ्लोटिंग एक्शन बटन ना डालें, कुछ जरूरी तो नहीं है। हाँ, कोई भी तरीका आप कर सकते हैं, जितना आप इसको कस्टमाइज करना चाहें आप कस्टमाइज कर सकते हैं, सही है। जो डिजाइनर आपको जो यूआई बना के दे सकता है ना, जितना कॉम्प्लेक्स यूआई आपको एक डिजाइनर बना के दे सकता है, वो यूआई एग्जैक्टली आप फ्लटर में डिजाइन कर सकते हैं, सही है। एग्जाम्पल बहुत कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन है वो फ्लटर में ऑलरेडी बन चुके हैं, उसका वो इतने स्मूथ है कि उसको बनाना नेटिव में बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, वो फ्लटर में बहुत आसानी से बना लेते हैं, सही है, बहुत लाइट एंड स्मूथ, सही है। तो ये सारे पॉसिबिलिटीज हैं फ्लटर के अंदर। अच्छा, तो अब हम आएंगे ये एप्लीकेशन हमने बनाना है, इसमें क्या है हमारे पास टॉप पे ऐप बार है, सही है। बॉडी एरिया में हमारे पास दो टेक्स्ट विजेट्स हैं, फिर हमारे पास यहाँ पे एक बटन है फ्लोटिंग एक्शन बटन। जब इस बटन पे हम क्लिक करेंगे तो ये वैल्यू अपडेट होगी, जो काउंटर ये काउंट करेगा जस्ट। ये एप्लीकेशन अभी हमने बनाना है, सही है। तो हम आते हैं डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं अपने एप्लीकेशन को, एंड विद इन 5 मिनट्स को हम बना के आगे फिर जो दूसरे उसकी तरफ आते हैं। अच्छा, बॉडी एरिया में मोस्टली हमारा काम फ्लोटिंग एक्शन बटन हम ऑलरेडी डाल चुके हैं यहाँ पर, सही है। अच्छा, इसमें ऐप बार भी है, ऐप बार हमने डाला हुआ है, बट ऐप बार में ये है कि ये ऐप ये देखें ये कंटेंट बिल्कुल सेंटर में आ रहा है, जबकि हमारे ऐप बार में बिल्कुल साइड पे आ रहा है, तो उसको हम सेंटर कर सकते हैं सेंटर का व्यू यूज करके। आप जस्ट इस टेक्स्ट विजिट है इसको रैप विद सेंटर कर दें तो आपका जो अच्छा इसमें बॉडी हमने नहीं दी, हाँ सब कुछ चेंज होता है अभी करेंगे इसमें। अच्छा, इसको ये जो लीडिंग का आइकन है इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, सही है। तो हमारा टेक्स्ट बिल्कुल सेंटर में आ गया है, सही है। एंड देन उसके बाद हमारे पास कुछ और फंक्शनलिटीज हैं, उसको भी हम इम्प्लीमेंट करते हैं। आई नीड 5 मिनट्स फ्रॉम ऑल ऑफ यू एंड देन हम दोबारा से स्टार्ट करते हैं। 5 मिनट्स नहीं, 2-3 मिनट्स में दोबारा स्टार्ट करते हैं, टाइम हमारे पास कम है एंड काम ज्यादा है। सो हाइट फ्लोटिंग एक्शन,
सो हमने यहाँ पर हमारा एफ बार बन चुका है, फ्लोटिंग एक्शन बटन भी है, जस्ट बॉडी एरिया में हमने थोड़ा सा काम करना है, सही है। सो बॉडी एरिया में हमारे पास क्या है, दो विजिट्स है ना, तो मतलब दो विजिट्स है तो हमने वहां पे एक लेआउट विजिट्स यूज करना होगा, सही है, मतलब दोनों को अलाइन करना है वर्टिकली। तो वर्टिकली अलाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, हम कॉलम यूज करते हैं। बॉडी एरिया है तो बॉडी में हम क्या यूज कर लेंगे, कॉलम, कॉलम में चिल्ड्रन। अच्छा जो मैं शॉर्टकट प्रेस करता हूं और ऑटोमेटिकली ये कोड अलाइन हो जाता है सारा, सही है, शिफ्ट आल्ट कमांड एंड एल से होता है इसमें, सही है। इसका एक शॉर्टकट है उसमें भी, वीएस कोड में भी शॉर्टकट है, एंड्रॉइड स्टूडियो में भी शॉर्टकट है, ऑटो ब्यूटीफाई का एक शॉर्टकट है, वो आप कर सकते हैं उसमें, सही है। चिल्ड्रन एंड चिल्ड्रन में हमें दो टेक्स्ट विजिट्स चाहिए, सही है। टेक्स्ट विजिट्स में क्या है, यहाँ पर यू हैव पुश दिस बटन दिस मेनी टाइम, सही है, सो यू हैव पुश टाइम्स, एंड यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर फॉर टाइमिंग इसको हम जीरो कर देते हैं, सही है। तो हमारा ये यूआई बन गया, बट अभी वो अलाइन, उसकी अलाइनमेंट चेंज करनी है, तो अभी इसको हमने कहाँ पे अलाइन करना है, सेंटर में। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम यूज करेंगे मेन एक्सिस अलाइनमेंट डॉट सेंटर, सही है, मेन एंड मेन एक्सिस अलाइनमेंट डॉट सेंटर, वो सेंटर में आ गया, सही है। अब वर्टिकली भी इसको सेंटर में, हॉरिजॉन्टली भी इसको सेंटर में करना है, सही है। तो एक्चुअली यहां पर मैं अगर क्रॉस एक्सिस में करता हूं, क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट डॉट सेंटर, बट ये सेंटर नहीं हो रहा, बट ये ऑलरेडी सेंटर में था, क्योंकि ये जो नीचे जीरो का आपको नजर आ रहा है ना, ये सेंटर में आ रहा है। अगर इसको मैं चेंज करता हूँ, मैं लेफ्ट पे करता हूँ, सॉरी स्टार्ट में, तो वो जीरो बिल्कुल स्टार्ट में चला जाएगा, ये देखें, सही है। तो असल में ये सेंटर में ही था, बट इसमें एक और बात है, वो बात ये है कि असल में जो कॉलम का विजिट है, इसने जितने स्पेस में ये टेक्स्ट आ रहा है ना, उतना ही एरिया इसने लिया हुआ है, सही है। तो इस वजह से वो बिल्कुल सेंटर में नहीं आ रहा। अगर आपने वो चेक करना है कि इसने किस तरह लिए हुए है, तो उसको आप फ्लटर इंस्पेक्टर से यूज कर सकते हैं, ये आप प्रेस करें, ये आपको पूरा वो पूरी, ये आपको अभी देखें ना, ये नजर आ रही है इसने कितना एरिया लिया हुआ है, टॉप पे कितना एरिया इसने लिया हुआ है, उसकी पेडिंग कितनी है, उसका मार्जिन कितना है, स्पेसिंग क्या है उसकी। अब ये देखें, ये जो ब्लू लाइन नजर आ रही है ना, यहाँ पर ये इतना एरिया इसने लिया हुआ है। तो हम क्या कर देंगे, अगर कहीं पे आपको इस तरह कोई इश्यूज आते हैं, तो ये फ्लटर इंस्पेक्टर से इस ऑप्शन को ऑन करके आप देख सकते हैं, सही है। इसको मैं वापस ऑफ कर देता हूं, उसको मैंने वापस ऑफ कर दिया। तो हम क्या कर लेंगे, इसको मैं सेंटर कर दूंगा, जस्ट इसको सेंटर कर दें, तो आपके ये इश्यू सॉल्व हो जाएगा, सही है, वो बिल्कुल सेंटर में आ गया है। अब इसका जो साइज है, स्टाइल, अब ये थोड़ा सा चेंज करना है टेक्स्ट का, उसकी तरफ आते हैं कि टेक्स्ट का स्टाइल हम कैसे चेंज कर सकते हैं। यहां पर हमारे पास इसमें प्रॉपर्टी है स्टाइल की, उसमें हमारे पास एक विजिट यूज होता है टेक्स्ट स्टाइल का। इस टेक्स्ट स्टाइल में हम पूरी स्टाइलिंग करेंगे, इसमें हमारे पास फॉन्ट साइज भी है, सही है। फॉन्ट साइज मैं थोड़ा ज्यादा करके 10 कर देता हूं, 10 तो बहुत कम है, 20 कर देते हैं इसको, सही है, 20 थोड़ा ज्यादा लग रहा है, इसको हम 18 पे रख के छोड़ देते हैं, सही है। तो दिस वाज फॉन्ट साइज, कलर आप चेंज कर सकते हैं यहां से, सही है, अगर आप इसको रेड करना चाहें, कलर डॉट रेड, वो बिल्कुल रेड हो गया है, सही है, कलर आप इसका चेंज कर सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा फॉन्ट वेट है, मतलब बोल्डनेस वगैरह जो हम बोलते हैं उसको, सही है। तो फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड कर दें उसको, तो ये टेक्स्ट आपका बोल्ड हो जाएगा, सही है, बट राइट नाउ बोल्ड करने की जरूरत नहीं है, अजीब सा लगता है। कलर भी इसका, कलर भी ठीक है मेरे ख्याल में, सही है। जो नीचे हमारे पास ये जो स्टाइल, इसकी इसकी जरा स्टाइलिंग करते हैं, इसको थोड़ा सा यूज करते हैं, सही है। स्टाइल टेक्स्ट स्टाइल एंड फॉन्ट साइज, फॉन्ट इसको हम कर देते हैं 25 भी कर लें, 30 कर लें, एंड फॉन्ट वेट भी इसका कर देते हैं फॉन्ट Weight dot bold, सही है।
अच्छा इसमें आपको एक थोड़ा सा वो मसला आएगा, मतलब यहाँ पे थोड़ी सी स्पेसिंग है टॉप से, इसमें स्पेसिंग नहीं है, ये बहुत मतलब करीब आ रहा है, इसको अगर आपने स्पेसिंग देनी है इसको हम स्पेसिंग भी दे सकते हैं, सही है। तो स्पेसिंग के लिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, पेडिंग भी यूज कर सकते हैं, सही है। और इसके अलावा जो है ना एक और ऑप्शन है हमारे पास साइज बॉक्स, जब छोटी छोटी स्पेसिंग यूज करें ना तो वो फिर डिपेंड करता है जहाँ पर आप इसके मुख्तलिफ यूज केसेस आ सकते हैं ना, तो उसी के मुताबिक उसको यूज करें। साइज बॉक्स और मैं इसको साइज हाइट दे देता हूँ, इसको हाइट मैं देता हूँ लेट्स सपोज 5, एक मिनट, ये देखें इसको थोड़ी सी स्पेस मिल गई है टॉप से, सही है। इसको मैं 10 कर दूँ तो जरा ऑफ, ये देखें सही है, तो उसको उसके अंदर थोड़ी सी स्पेसिंग आ गई है, अगर आपको नजर नहीं है इसको मैं रिमूव करके, अभी देखें स्पेसिंग नहीं है, इसको अनकमेंट करता हूँ इसके अंदर स्पेसिंग, सही है। तो इसको मैंने थोड़ी सी स्पेसिंग भी टॉप से दे दी, सो दिस इज हाउ यू कैन चेंज इट, सही है। अच्छा आप जो फॉन्ट फॉन्ट फैमिली है, फॉन्ट फैमिली भी आप चेंज कर सकते हैं, सही है, फॉन्ट फैमिली भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पे फॉन्ट फैमिली का नाम देंगे लेट्स सपोज सेरिफ है, बट उसके लिए कुछ और सेटिंग है वो करनी होती है, सही है। आपने फॉन्ट इसमें ऐड करना होता है, सही है, एंड उसके बाद फिर ये सारी चीज़ें पॉसिबल होती है, बट अभी तक हमने कोई फॉन्ट इसमें ऐड नहीं किया तो उसको हम चेंज नहीं करते, सही है। अच्छा तो यहाँ तक ये हमारा एप्लीकेशन बन गया है, सही है। मैं बटन पे प्रेस करता हूँ तो ये मेरे पास बटन पे प्रेस आ रहा है बट ये वैल्यू चेंज नहीं हो रही, सही है। अब इसको हम डायनेमिक बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर मैंने स्टैटिक वैल्यू दी है 0, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ इंट काउंट, उसमें मैं 0 उसकी स्टार्ट में वैल्यू रखता हूँ 0, और यहाँ पर मैं उसको काउंट की वैल्यू में यहाँ पर डाल देता हूँ, सही है। बट ये क्या कह रहा है, इसको एक टेक्स्ट विजिट चाहिए, सही है, इसको स्ट्रिंग विजिट चाहिए ना, तो इसको काउंट डॉट टू स्ट्रिंग भी कर सकते हैं, सही है। बट जो प्रेफरेबल वो है ऑप्शन है वो ये है कि आप इसको स्ट्रिंग के अंदर डॉलर और काउंट लगा दें तो उसको एज अ वेरिएबल यहाँ पर यूज कर सकते हैं, सही है। तो बेटर ऑप्शन ये वाला है कि आप इसको यूज करें, सही है। सो दिस इज हाउ इट वर्क्स, बट इसमें भी एक छोटा सा मसला होगा, ये काम नहीं करेगा, ये देखें ये स्टिल काम नहीं करेगा, क्योंकि हमने यहाँ पर जब हम बटन प्रेस कर रहे हैं उसको हमने इंक्रीमेंट तो नहीं किया ना, वैल्यू चेंज नहीं हुई, तो वैल्यू कहाँ से यहाँ पर हमारे पास डिस्प्ले होगी, सही है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर बटन प्रेस की बजाय हम क्या करते हैं, हमारे पास जो काउंट का वेरिएबल है उसको हम इंक्रीमेंट कर देते हैं, काउंट प्लस प्लस तो याद होगा ना, तो काउंट प्लस प्लस अगर आपको याद है तो हमने यहाँ पे उसको काउंट प्लस प्लस कर दिया है। यहाँ पर मैं प्रिंट करता हूँ जो अपडेटेड वैल्यू है, सही है ना, डॉलर अपडेटेड काउंट वैल्यू, डॉलर काउंट। अच्छा अब मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ, देख रहे वैल्यू अपडेट हो रही है, बल्कि यहाँ पर हमारे पास अब अपडेट नहीं हो रही, सही है। अब यहाँ पर आपको स्टेटलेस एंड स्टेटफुल की समझ आ जाएगी। स्टार्ट में आपको मैंने बताया था कि जब डायनेमिकली हमने चेंज करना हो, स्क्रीन पे हमने कुछ चेंज करना है, तो हम क्या करते हैं, हम स्टेटफुल विजिट यूज करेंगे, जबकि यहाँ पर अगर ये स्क्रीन का जो विजिट है होम स्क्रीन का वो कौन सा है, स्टेटलेस है, तो इसको हमने स्टेटलेस से स्टेटफुल में कन्वर्ट करना होगा, सही है। हम इसको स्टेटफुल में, असल में स्टेटलेस में ये होता है ना कि ये बिल्ड का फंक्शन जो है ये जस्ट वन टाइम कॉल होता है, सही है। जब ये वन टाइम कॉल होता है आपका ये यूआई अपडेट नहीं होता, जब स्टार्ट में जो यूआई आया होता है तो वही एग्जैक्टली वही यूआई होता है, सही है। जबकि आपका जो स्टेटफुल विजिट है उसमें आप इसको मतलब बार बार कॉल कर सकते हैं, रन टाइम में दोबारा दोबारा इसको कॉल कर सकते हैं, तो आपका जो यूआई है वो अपडेट होगा, सही है। तो इसको हम आल्ट एंटर दबाएंगे ना तो आपका ये आपके पास ऑटोमेटिकली ऑप्शन आ जाएगा कन्वर्ट टू स्टेटफुल विजिट, ये ऑटोमेटिकली उसने स्टेटफुल विजिट में उसको कन्वर्ट कर दिया। अभी हम सेव करते हैं, अब मैं दोबारा से करता हूँ, वो वैल्यू अपडेट हो रही है बट स्टिल यहाँ पर शो नहीं हो रहा, सही है। इसका मतलब ये कि बिल्ड का फंक्शन बार बार कॉल नहीं हो रहा, सही है। अच्छा अब बिल्ड का फंक्शन कॉल करने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें एक फंक्शन कॉल करना होता है जिसको हम बोलते हैं सेट स्टेट। जब आप सेट स्टेट का फंक्शन कॉल करते हैं ना तो ये बिल्ड का फंक्शन दोबारा से कॉल हो जाता है, सही है। अब मैं यहाँ पर प्रेस करूंगा ना, ये वीडियो आपके पास रन टाइम पे अपडेट हो रही है, सही है। तो स्टेट स्टेट क्या करता है, स्टेट स्टेट करता है कि आपका ये बिल्ड का फंक्शन दोबारा से कॉल कर देता है, मतलब जो विजिट हमारे पास है होम स्क्रीन का जो विजिट है वो स्टेटफुल विजिट है, और स्टेटफुल विजिट में एक स्टेट का ऑब्जेक्ट होता है,
ये इंटरनल की चीजें हैं, स्टेट का ऑब्जेक्ट होता है, सही है। जब स्टेट चेंज होती है हमारे पास तो हम क्या करते हैं, हमारा बिल्ड का फंक्शन दोबारा से कॉल होता है। जब हम स्टेट स्टेट का फंक्शन कॉल करते हैं तो वहां पे उसका स्टेट अपडेट होता है। जब स्टेट फुल विजिट का स्टेट अपडेट होता है, यहाँ पर हमारे पास बिल्ड का फंक्शन दोबारा से कॉल होता है। अब इसमें यह नहीं है कि आपका जो पूरा यूआई है वो दोबारा से रिबिल्ड होगा, ये जो आपका पूरा यूआई है ना दोबारा से रिबिल्ड नहीं होगा। फ्लटर क्या करता है, फ्लटर परफॉर्मेंस के लिहाज से अगर हम देखें, ये पूरा यूआई आपका दोबारा से बिल्ड नहीं करेगा। अगर आपका पूरा यूआई दोबारा से रिबिल्ड हो तो ये एक परफॉर्मेंस ड्रॉबैक है, ये आपके सिस्टम रिसोर्स पे बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है फिर, सही है। तो फ्लटर क्या करता है, जब बिल्ड का फंक्शन दोबारा से कॉल होते हैं वो जस्ट चेक करता है कि कौन सा विजिट चेंज हुआ है। अगर यहाँ पर जस्ट ये टेक्स्ट का विजिट चेंज हुआ है तो इसको रिबिल्ड करेगा, ये बाकी यूआई को रिबिल्ड नहीं करेगा। सो दिस इज द फंक्शनलिटी ऑफ फ्लटर। तो यहां तक आपका फर्स्ट काउंटर एप्लीकेशन बन गया, इसको हम दोबारा से रीस्टार्ट करते हैं। दोबारा से रीस्टार्ट हो गया जीरो से, इसको आप प्रेस करें, आपकी वैल्यूज यहां पे अपडेट हो रही होगी साथ साथ। तो यहां तक अगर आप इस एप्लीकेशन को बना लें तो आप फ्लटर के डेवलपर बन गए, सही है। अब आगे बात है अच्छा बुरे डेवलपर की, तो वो अलग बात है, सही है। यहाँ तक आपका जो है ना एक कंप्लीट एप्लीकेशन बन गया फ्लटर के अंदर, और आप अपने आप को फ्लटर डेवलपर कह सकते हैं अगर आप यहाँ तक बना लें, इसको अपने सीवी में मेंशन कर सकते हैं कि आप फ्लटर डेवलपर, सही है। बाकी आपको टास्क मिलेगा तो आप अंदाजा होगा कि आप किस लेवल के डेवलपर हैं। सो यहाँ तक अगर क्वेश्चन है तो क्वेश्चन आर मोस्ट वेलकम, सही है। और जो मैं मेरी एक यहाँ तक अगर किसी के क्वेश्चन है तो आप लोग क्वेश्चन करें आपने, ओके। जिनको अभी तक इंस्टॉलेशन में मसले आ रहे हैं वो अभी तक उनका एप्लीकेशन क्रिएट उनकी इंस्टॉलेशन कंप्लीट नहीं हुई, उनको मसला है, सही है। बट स्टिल दे कैन प्रैक्टिस, आप लोग स्टिल प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको मैं तरीका बताता हूँ, आप लोगों ने जस्ट जाना है फ्लटर लैब्स पे, flutterlab.io है, सॉरी flutterlabs, flutterlab.io, ये एक फुल फ्लैश कंप्लीट आईडीई है फ्लटर की। यहाँ पे आप जस्ट क्या करें, आप लॉगिन हो जाएं अपने क्रेडेंशियल के साथ, आप एक अकाउंट क्रिएट करें अगर आपके अकाउंट नहीं है राइट नाउ, अगर आपने प्रैक्टिस करें उसके लिए ये करें, सही है ना। आप जस्ट क्या करें, यहाँ से आप अपने एक प्रोजेक्ट क्रिएट करें, सही है। जस्ट एक हेलो वर्ल्ड से स्टार्ट करें, प्रोजेक्ट नेम करें टेस्ट एप्लीकेशन, आप यहाँ पे पैकेज नेम दे दें, सही है ना, com.test.test, सही है, क्रिएट। तो यहां पर आपका एक पूरा कंप्लीट फ्लटर का प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा, सही है। ये आपका पूरा फ्लटर का एक प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, सही है। इसको आप जिस तरह हम यहां पर मैं एंड्रॉइड स्टूडियो में काम कर रहा हूं एग्जैक्टली, आप उस तरह इसको एग्जैक्टली रन भी कर सकते हैं, आपका यूआई भी बिल्ड होगा, इसमें सब कुछ होगा। इसको मैं यहां से रन करता हूं ना बिल्ड, अभी इसको आप देखें यहां पे आपका बिल्ड जनरेट हो जाएगा। अब ये बिल जनरेट हो रहा है, जब बिल जनरेट हो जाएगा तो यहाँ पर मेरे पास अभी यूआई एमुलेटर है, इसमें अपना एमुलेटर है, उसमें भी मेरे पास आ जाएगा। तो जिनका मसला है राइट नाउ, सही है, आई होप सो कि इस वीक में इनके मसले क्लियर हो जाएंगे, और तब तक के लिए आप यहाँ पे अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो कोड आप यहाँ पे वहाँ पे हम करते हैं ना, तो उसी को आप यहाँ पे आप खुद प्रैक्टिस कर सकते हैं उसकी, सही है। सो दैट्स मोस्टली अबाउट टुडेज सेशन, आपको मैं प्रैक्टिकली यहाँ पर दिखाता हूँ कि किस तरह का, ये देखें आपका एग्जैक्ट सेम एप्लीकेशन आपके पास यहाँ पर रन होगा, सही है। बट इसमें एक बात है कि इसको इसमें हार्ड रीलोड और हार्ड रिस्टार्ट का ऑप्शन नहीं है, तो ऐप को दोबारा से आपको रीरन करना होता है अगर आपको चेंजेस करते हैं इसमें, सही है। तो अगर आपका अपना सिस्टम सेटअप है तो वो बेस्ट है, जब तक वो सिस्टम सेटअप नहीं है तो आप यहाँ से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आई होप सो कि आज के सेशन के लिए हमारा ये यहाँ तक हमने जो काम किया है दैट्स इनफ, हमने बहुत सारी चीजें इसमें डिस्कस कर ली है,
कल इंशाल्लाह जो हम करेंगे उसमें हमारे पास एक ये एप्लीकेशन है, ये वाला एक एप्लीकेशन हम बनाएंगे एंड साथ में हमने बनाना है एक दूसरा का यूआई। हाँ, ये यूआई हम बनाएंगे साथ में। सो कल के हमारे जो एजेंडा में ये दोनों चीजें होंगी। तो जो फर्स्ट मेरी रिक्वेस्ट होगी आप सबसे, जो लोग आज टाइम पे नहीं रहे कि वो लोग टाइम पे हो, सही है, क्योंकि लेट्स सपोज अगर आप में से कोई भी ऑनलाइन नहीं होगा और अगर कोई भी आप मतलब फिजिकल सेशन में भी ना हो, तब मैं वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन करके मैं सेशन कर लूंगा, मैं किसी का वेट नहीं करूंगा उससे, सही है, क्योंकि मेरे भी बहुत सारे और काम होते हैं वो करने होते हैं मेरे। सो दैट्स फॉर टुडे। टाइम तो अभी भी हमारे पास है, अगर आप लोग क्वेश्चन है तो आप लोग क्वेश्चन कर सकते हैं, सही है, बट आज का जो हमारा मेन एजेंडा पॉइंट्स थे वो हम कवर कर चुके हैं। तो अगर क्वेश्चन है तो आप लोग क्वेश्चन करें, अगर क्वेश्चन नहीं है तो फिर हम सेशन वाइंड अप करते हैं। आपके लिए एक छोटा सा टास्क है, वो आप लोग करेंगे एंड देन आपको मैं एक छोटा सा टास्क दूंगा, उसमें जस्ट ये होगा कि यहाँ पर हमारे पास अभी एक बटन है, सही है, आप लोग साथ में एक और बटन डालेंगे जिससे आपका डिक्रीमेंट भी हो, सही है, यहाँ पे जस्ट काउंट हो रहा है, अप हो रहा है, उससे काउंट डाउन भी हो, सही है, तो आपने जस्ट एक छोटा सा ये करना होगा, काउंट अप एंड काउंट डाउन दोनों हो जाए इसमें, सही है। और मैंने कुछ असाइनमेंट्स पोस्ट किए थे, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, सही है, अगर आप उसको सबमिट नहीं करते तो मेरा कुछ नहीं जाएगा, मैंने जो एफर्ट करनी थी असाइनमेंट बना के मैंने वहां पे पोस्ट कर दी, सही है, उसको देखना, उसको करना, सबमिट करना ना करना आपको काम है, सही है, अगर आप लोग करेंगे आपको फायदा होगा, मुझे फायदा नहीं होगा, सही है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेस सेशन। अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो हम इस सेशन को वाइंड अप करते हैं। सी यू सून इन द नेक्स्ट सेशन। अल्लाह हाफिज़।